Lali Wabarakatu. On behalf of Alumni Society and VIC, I, Kurtulan Abbasi, welcome you all to this auspicious event. Today, on the blessed day of Friday, we dedicate these hours of our life to learn about the best of Allah subhanahu wa ta'ala's creations. Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who is the perfect role model, his life is rich with lessons for us all in all domains of our life. Before we officially start today's proceedings, I would like to invite Sikandar-e Azam Bajwa to recite a few verses from the Holy Quran, followed by their translation by Basit Ali Khan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नबी पर किसी ऐसे काम में कोई रुकावट नहीं है जो अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर कर दिया हो। यही अल्लाह की सुन्नत उन सब अंबिया के मामले में रही है जो पहले गुजर चुके हैं, और अल्लाह का हुक्म एक कतई देशुदा फैसला होता है। यह अल्लाह की सुन्नत है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के पैगाम को चाहते हैं और उसी से डरते हैं और एक खुदा के सिवा किसी से नहीं डरते, और मुहासबे के लिए बस अल्लाह ही काफ़ी है। लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, मगर वो अल्लाह के रसूल और फातिमा नबीन है, और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह, आवर बिलोव्ड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सेंट टू ब्रिंग लाइट टू द वर्ल्ड व्हेन इट वाज इमर्ज्ड इन डार्कनेस। ऑल सॉर्ट्स ऑफ इविल्स प्लेग्ड द लैंड and blackened the hearts of people. Humanity had lost its way and stumbled in this darkness. Through his last and most beloved of all prophets, Allah subhanahu wa ta'ala sent guidance and help in the form of Quran. But just like all lessons, we needed a teacher. And our most gracious and most loving Lord sent us the best of all teachers, who taught by becoming the perfect example for all mankind. To recite a beautiful naat, please welcome Safwan. خير الخلق كلهم
बात हो हर वक्त उनका बहुत बेसा कि उनका हाल नहीं कहना भी है कुरान के जैसा। कोई भी बात हो हर वक्त उनका बहुत बेसा कि उनका हाल नहीं कहना भी है कुरान के जैसा। हदीस पाक कहलाई जो बात आपने कही मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ी कुल्लिही मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ी कुल्लिही। जज़ाकअल्लाह खैर सफ़ान। As we graduate from university and enter into the real world, many of us are sure to find ourselves in jobs where we are in a position of leadership. Maybe some of you are in leadership positions as of right now, and I'm sure we've all worked under some sort of a leader at one point in our lives. Even if it was just in a group for a presentation at university. But what really makes a great leader? What are the qualities of a great leader? What kind of skills and habits must we develop to become good leaders? Well, one thing is for certain, and I think you all will agree. A good leader must have great emotional intelligence and people skills. Today, we'll learn that and much more from our honorable speakers. I would like to thank Sister Bela Khan and Dr. Zeeshan Ahmed for gracing us with their presence. Without further delay, let's move on to the first segment of this conference, and that is understanding and learning from the emotional intelligence of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We are honored to have Sister Bela Khan with us today, who is a counseling psychologist and an author. She is currently serving as a lecturer of psychology at the International Open University. Ustada Bela has a passion for teaching about mental health, human behavior, and parenting. Please welcome on stage Ustada Bela Khan. कोई कुछ बात कहना, एक छोटी सी एक्टिविटी से स्टार्ट कर लेते हैं।
अमूमन मैं अपने लेक्चर्स वर्कशॉप इसी एक्टिविटी से स्टार्ट करती हूँ एंड आई वुड रिक्वेस्ट यू कि आप लोग भी जब किसी भी कैपेसिटी में पढ़ाएं आगे जाएं किसी भी लीडरशिप रोल में हो तो इसको रेप्लिकेट करने की कोशिश करें। हमारे बहसियत फॉर्म इस एक्टिविटी की डेफिशिएंसी हमारे अंदर होती जा रही है, राइट। सो मैं व्हाट इज दैट वन थिंग दैट यू आर ग्रेटफुल फॉर, क्या चीज है जिसके लिए आज आप बहुत शुक्रगुजार हैं, तो आप लोग शेयर करना चाहेंगे कुछ हजरात में से और खवातीन में से? That's appropriate terms for teacher. Opportunity for attending the CEDA program. Thank you very much. It doesn't have to be something very big, something as small as you have your breakfast, something as silly as that your car brought you to this place. Yes, ma'am. Please go ahead. Ji. Allah ka shukar hai ki hamari body hai, functional hai, alhamdulillah. Anything else? Ji. For being born as a Muslim, alhamdulillah. Okay. Anyone else? Ek aap ji sir, please. Paldein hai aap mein, so beautiful. Ye kya ho raha hai? Mard hazrat kaise baazi le ja rahe hain? Aur kya zyada bolti hai, maine to ye suna hai. Ji, ladies at the back. Ladies at the back. Anything? Assalamu alaikum. Kahan se awaaz aa rahi hai? After J days, हिदायत की तरफ पलट कर आना, हिदायत की तरफ से बार बार गुमराही की तरफ जाना, उसके बाद एकदम से अल्हम्दुलिल्लाह कंसिस्टेंसी हिदायत के ऊपर। Okay, that's very interesting. Yeah, this time I've come to Pakistan and learned this terminology, J days. जाहिलियत को कहते हैं? ठीक है, okay. ज़माने जाहिलियत से इस्लाम तक का सफर, जी। Anyone else? One last try to you. ठीक है, मैं आपको बताऊँ कि आप एक्टिविटी करते क्यों हैं हर प्रेजेंटेशन में। जी, वन लास्ट, एक और में बताएगा, खवातीन में से हजार ज्यादा होते हैं, जी चले हजरात में से फिर बता दें खवातीन, जी प्लीज गो अहेड। सोशल सपोर्ट की इंसान को बहुत जरूरत होती है, लोनलीनेस अकेलापन या इंसान को मेंटल हेल्थ इश्यूज में मुबतला करते थे, तो दोस्तों के लिए जस्ट टेक यू नो अ लिटिल बिट ऑफ साइकोलॉजी बिहाइंड कि हमने ये एक्टिविटी की क्यों है। हमने ये एक्टिविटी करते इसलिए कि जब एक जगह पे बहुत सारे लोग जमा होते हैं ना, वो डिफरेंट माइंडसेट में होते हैं। कोई अपनी अम्मा से लड़के आया होगा, कोई अब्बा जी से लड़के आया होगा, किसी को नाश्ता नहीं मिला होगा, किसी को कोई ज़बरदस्ती यहाँ सीट के लगा होगा कि चलो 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 और ये हो गया हमने भरना है, ठीक। तो जब आप डिफरेंट माइंडसेट में होते हैं ना, जब जिनको पता है कि जिनको ज़बरदस्ती आ गया उनसे ला रहे हैं, जब आपको ज़बरदस्ती लाया जाता है या डिफरेंट माइंड सेट होते हैं, तो जो बंदा आगे से कह रहा होता है उसको सुनना और इंटरनलाइज करना बहुत मुश्किल होता है। यस और नो? तो ग्रैटिट्यूड से आपको ये होता है कि आपकी जो एक माइंड सेट होता है ना सारे लोगों का, वो एक जगह पर आ जाता है, इन द सेंस कि उनकी इंटरनलाइज सुनना आसान हो जाता है उनके लिए। क्यों? क्योंकि उनका माइंड जो है पहले नेगेटिविटी पर फोकस कर रहा होता था, अगर आप में से किसी ने नहीं भी बताया कि वो किस चीज़ के लिए शुक्र गुजार है, तो एटलीस्ट उन्होंने सोचा जरूर होगा कि अगर इसने मुझसे पूछ लिया तो मेरा मेरा जवाब क्या होगा। तो इंस्टेंटली आपका फोकस शिफ्ट हो जाता है फ्रॉम नेगेटिविटी टू पॉजिटिविटी, ठीक हो गया। कहाँ से सीखा हमने ग्रैटिट्यूड? शुक्रगुजारी की बात किसने की थी? मॉडर्न साइकोलॉजी ने। इमोशनली मैं पावर महसूस करती हूं कि मेंटल हेल्थ इश्यूज बहुत ज्यादा हो रहे हैं आज की दुनिया में, कि नहीं कोई ना कोई दुखी
की है, कोई ना कोई मिला है, कोई ना कोई किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में मुबतला है, तो इमोशनल एम्पावरमेंट फैमिली की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और दोनों ने जितनी भी रिसर्च की है वो हमारे दीनों में से फेथ के लिए पेश किए, बट हमारे पास पहले उतना नहीं है ना अपने दीन तक, इसलिए गोरों की रिसर्च की ज़रूरत होती है। मुझे दिमाग आगे बढ़ना है, ठीक है, आगे चलते हैं। गोरे हमें ये बताते हैं कि इमोशंस दो तरह के होते हैं, ठीक है, आप लोग भी बताएं कि क्या होते हैं जज्बात, दो तरह के, एक नेगेटिव होते हैं पॉजिटिव होते हैं, कुछ बताइए क्योंकि किस चीज़ को हम कहते हैं जज्बात। चलिए रीडिंग करते हैं, सामने साइड पर लिखा हुआ है। एंगर, ठीक है, और व्हाट एल्स, खुशी और जी एनवी, ठीक है, और उर्दू में बताइए कुछ जी, जी दुखी होना, खुश होना और लड़ाई करना, ये सारे जज्बात हैं, ठीक है। मैं मॉडर्न साइकोलॉजी से थोड़ा सा इख्तलाफ करती हूँ इस चीज़ पे कि इमोशंस नेगेटिव भी हो सकते हैं, इमोशंस नेगेटिव नहीं होते, ठीक है। अल्लाह ताला ने जो जज्बात हमें दिए हैं वो सब पॉजिटिव ही हैं, हम उन इमोशंस को चैनल कैसे करते हैं। अगर मैं उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम लूँ तब किस उनकी परेशानी के क्या क्या एस्पेक्ट्स आते हैं, अब आप लोग जवाब दे सकते हैं। मैं आपको डिस्करेज करने की बात नहीं थी, खवातीन जवाब नहीं दे रही थी, तो मैंने कहा आप लोग जवाब दे रहे हैं। क्या उमर रज़ी अल्लाह ताला क्या इमोशंस क्या जहन में आते हैं, स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ठीक है, नेगेटिव भी थे क्या वो, उनकी उनका एंगर या उनका ये नेगेटिव था, हाँ कि नहीं, क्यों नहीं नेगेटिव, ठीक, वेरी गुड, इस्लाम से पहले था, जबरदस्त जवाब, इस्लाम से पहले नेगेटिव था, जिसको दिन क्या लगा दिया, जिसको दिन क्या कर दिया, इस्लाम के बाद ही लर्न टू चैनल है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जब सजेस्ट किया था कि उमर होगी तो लोगों ने क्या कहा, उमर बहुत सख्त हैं, तो अबू बकर सिद्दीक का जवाब था, उन्होंने कहा कि जब खिलाफत का बार बनेगा ना तो नरम हो जाएंगे, पर हमने देखा वो नरम हो गए, या हम ईद देखा इनका गुस्सा जो है वो सही डिरेक्शन में जनरलाइज हो रहा था, कि मेरे घर जाते हैं तो बाहर जाते हैं जो आपकी बहन को कोई आवाज़ें कैसे, और आप कहें आई एम सच अ नाइस पर्सन, आई एम सो हम्बल, मुझे तो गुस्सा आता ही नहीं है, ठीक है। गुस्सा आना इज ए पॉजिटिव इमोशन, आपको राइट टाइम पे राइट इमोशन आए तो दुखी होना इज ए पॉजिटिव इमोशन, आप उसको चैनलाइज कैसे करते हैं, ये प्रॉब्लमेटिक होता है या ये आपके हक में होता है, थोड़ा सा आगे जी आगे चलें थोड़ा सा बच्चों, थोड़ी साइकोलॉजी पढ़ लेते हैं, मुझे कोई साइकोलॉजी का स्टूडेंट तो नहीं बताना खासा, मैं गलत पढ़ाऊँगी तो मुझे मसला आ जाएगा, ओके। मुश्किल नाम भी लेते हैं, ब्रेन के ना दो मेजर हिस्से होते हैं, एक आपकी लॉजिक संभालता है और एक आपकी इमोशन संभालता है, तो जो पार्ट आपका लॉजिक संभालता है उसका मुश्किल से नाम है उसको छोड़ें, वो आपकी मैथमेटिक्स करता है, वो एग्जाम में एक्टिवेटेड होता है, ठीक है, वो गाड़ी चला रहे होते हैं जो GPS देख रहा होता है, ये आपका लॉजिकल पार्ट होता है। और इमोशनल पार्ट वो होता है जो मोहब्बत नफरत की तरह छोटा सा बच्चा देखते हैं आपको, आप गुस्सा आता है आपको किसी चीज़ पे, ये वाला पार्ट इंसान की फंक्शनैलिटी इस चीज़ पे डिपेंड करती है कि जब इमोशनल पार्ट एक्टिवेटेड हो तो इमोशनल पार्ट यानी इमोशंस की जरूरत हो तो इमोशनल पार्ट एक्टिवेटेड हो, और जब लॉजिकल पार्ट एक्टिवेटेड होना चाहिए तो लॉजिकल पार्ट एक्टिवेटेड हो, ठीक है। तो जब आप लोगों की इंशाल्लाह शादियाँ होंगी और आप बेगम को जाके इजहार मोहब्बत करेंगे तो बेगम कहेंगे आपको चाय चाहिए, ठीक है, तो इसका मतलब ये कि बेगम के जब इमोशनल पार्ट एक्टिवेटेड होना चाहिए था तो बेगम साहब का लॉजिकल पार्ट है, बच्चा आके कहते हैं अम्मा जी आप बहुत अच्छी हैं, मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है, तो अम्मा जी कहती हैं हाँ तो चाहिए होगा, इसका मतलब ये कि अम्मा जी का इमोशनल पार्ट एक्टिवेटेड नहीं है, लॉजिकल पार्ट एक्टिवेटेड है। इसी तरह जब लॉजिकल पार्ट एक्टिवेटेड हो तो आपसे कोई लॉजिकल डिस्कशन कर रहा हो, आप देखिए लोग डिबेट्स में गुस्सा आने लगते हैं, ठीक है, और या ये जो हम देखते रहते हैं टीवी में टॉक शोज होते हैं लॉजिकल बात ही नहीं कर रहे होते, क्यों, कि ये हमारे वो पोलिटिकल पार्टी पे हमारे लीडर पे इफेक्ट आया है, तो फंक्शनैलिटी आपकी ऐसी होनी चाहिए कि जब भी अल्लाह ताला ने उस पार्ट को यूज़ करने के लिए आए तो वो पार्ट एक्टिवेटेड हो, जब इस पार्ट को यूज़ करना चाहिए तो ये पार्ट एक्टिवेटेड हो। इन पार्ट्स के बारे में इंटरेस्टिंग चीज़ ये कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एक दूसरे के, कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है जी, मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स कंप्यूटर स्टूडेंट्स
अंदर फंक्शन करता है। ठीक है, इसलिए जब आप रोते हैं या अपने दोस्तों से लड़ाई होती है तो आप सही फैसले नहीं कर सकते। मैं फलाने से कभी बात नहीं करूँगा, ये गुस्से में फैसला होता है, मैं इसे चेकअप नहीं देखूंगा, मैंने इसे सिर्फ मोबाइल मांगा था और उसने मुझे आगे से क्या क्या सुना दिया, सब तो देखना इसकी शक्ल नहीं देखूंगा। ठीक है, इसका मतलब है जब जज्बात इंसान के ऊपर हुए हुए होते हैं, ठीक है, when the emotional part is over functioning, the logical part under functions, ठीक है, इसी तरह जब आपकी logical part बहुत ज़्यादा activated होते हैं, जो आपको मैंने दूसरी examples दी कि बेगम साहिबा ने आपको क्या कह दिया या बच्चे को क्या कह दिया या हस्बैंड वाइफ क्या बस लड़ाई बच्चे को जाके जमान लगा दी। ठीक है, अच्छा इन दोनों की अब आपने इन दोनों को लेवल पे रखना है, किस टाइम पे क्या यूज करते हैं वो हम सीधा से सीखेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे किया, किसी बंदे ने अगर किसी सीरा की किसी स्टोरी में बनती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उससे इतनी बुरी लड़ाई हुई थी, ऐसा कर रहा उन्होंने जो है वो इमोशनल वीकनेस का हो गया, ऐसा की कोई बात बनती है नहीं बनती ना, एब्सोल्युटली नॉट। किसी एक बंदे की पूरी इंसानी हिस्ट्री में जो हमें मिलती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एग्जांपल मिलती है, वो गलत चीज़ों में स्टक नहीं हुए। जब इमोशंस की जरूरत थी उन्होंने इमोशनल पार्ट उनका एक्टिवेटेड था, जब लॉजिक की जरूरत पार्ट एक्टिवेटेड था। एक और इमोशंस के बारे में चीज़ पढ़ लेते हैं, आगे चलिए क्लियर होते हैं सबको। ठीक है, ये थोड़ी सी चीज़ें समझना है, एक मेरे पाकिस्तान की बहसियत कौम बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। ये जब से हम कराची आने तक काफ़ी तो मैंने सड़कों पर लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा देखती हैं। एक दफ़ा मुझे मेरे वाले को कहीं से जाने का तफाक हुआ तो बहुत ही हाई लेवल की हमने लड़ाई देखी, जो नेक्स्ट लेवल पे पहुँच गए थे। तो अगर इमोशंस को हम कंट्रोल करना या चैनलाइज करना सीख लें कि इवन रिलीजियस मैटर्स में भी हम इसको दूसरे की बात सुनना थोड़ा सा, तो बहुत ज़िंदगी आसान हो जाए। अच्छा ये जो है कुछ मनी मनी की साइड लैंड स्लाइडिंग बहुत ज़्यादा होती है, और उनका काम ये है कि ऊपर खड़ा हो जाए और वो जो छोटा सा पत्थर होता है उसको रोक ले, और दूसरे का काम ये कि वो बड़ा सा जब बॉल्डर बन के आता है बड़ा सा पहाड़ का तोता हो उसको नीचे रोक दे। दोनों में से किसका काम आसान होगा? पक्की बात है, ऊपर वाले का काम आसान होगा, नीचे वाले का क्या होगा? सबको ये एग्जाम्पल समझ आए, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आसान किसका काम होगा? दोनों में जो आपने जॉब की है जिसको ऊपर वाले का काम, कंसेंसस है इस पे। इमोशंस के साथ ही ना यही होता है, जब थोड़ी सी इंटेंसिटी होती है शिद्दत होती है, जब शिद्दत थोड़ी होती है तो उन्हें रेगुलेट करना, कंट्रोल करना, चैनलाइज करना आसान होता है। लेकिन जब शिद्दत बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उन्हें रेगुलेट करना, कंट्रोल करना, चैनलाइज करना सब मुश्किल हो जाता है। इसके बाद आपकी टुटकी हो जाती है अपनी दोस्तों या अपने घर वालों से या उन खुपी की जिनकी शक्ल आपने 10 साल से नहीं देखी। ठीक है, तो इस लेवल पे हम पहुँचने से पहले क्या क्या कर सकते हैं वो हम सीधा से सीखने की कोशिश करते हैं। अच्छा, जब इमोशंस बहुत इंटेंसिफाइड हो जाते हैं, ये बड़ा वाला पत्थर आके रोड पे गिर गया तो क्या होता है ट्रैफिक? आप मरी गए, इतनी मेहनत की आपने, यहाँ से सांवा का टिकट लिया, सांवा से बस पकड़ी, बस से आप मरी गए और मरी में जाके आपको पता चला लैंड स्लाइड हो गई, तो क्या होगा ट्रैफिक क्या करेगी? क्या होगा ट्रैफिक क्या हो जाएगी? जैम हो जाएगी, रुक जाएगी, स्टक हो जाएगी। इसी तरह जब आप इमोशनल ब्रेन में बंदा स्टक हो गया, इसका मतलब क्या होता है वो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ रहा होता। ठीक है, तो आप रोते हैं तो आप रोते ही रह जाते हैं, इसके बाद क्या होता है इंटेंसिटी इतनी बढ़ जाती है कि अभी साइड देखिए ये जो सैडनेस होती है ना, अगर आप इसको चैनलाइज नहीं करें तो ये इंटेंसिटी बढ़ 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 के इसकी डिप्रेशन में कन्वर्ट हो जाते हैं, फिर लोग हमारे पास आते हैं। ठीक है, अगर एंगर होता है थोड़ा सा होता है आपने उसको चैनलाइज नहीं किया वो वायलेंस में तब्दील हो जाता है। हम देखते हैं फिर लोग खिड़कियाँ तोड़ रहे हैं, शीशे तोड़ रहे हैं, धरना दे दिए है। और खुशी के साथ भी कुछ ऐसे मामला होता है, खुशी को भी अगर कंट्रोल ना करें आप तो वो एक्सटेसी में ऐसी स्टेट में बदल जाती है जहाँ पर आपको खुद पर कंट्रोल नहीं होता। मैंने लोगों को शादियों में देखा है, बड़े दीनदार लोग होते हैं, अब आया होता है ना मैंने कहा आप क्या बेटा बीए, क्योंकि जब उनकी शादियाँ होती है तो आप कहते हैं भाई भाई साहब हैं जो हमारी क्लास में वो दर्ज दिया करते थे, उनको शादी भी क्या हो गए हुए ऐसा, अपने पास कभी किसी पर से देखा
या किसी बहन को ऐसे देखा तो खुशी की जो है ना एक्सटेसी भी नुकसानदेह, खुशी की इंटेंसिफाइड फॉर्म नुकसानदेह, हर इमोशन इतदाल से जब तजावुज करता है तो वो नुकसानदेह है। सब मिल रही है, जा रहे हैं सब, ठीक है। अब मैं कुछ एक्टिविटी कराऊंगी, इंशाल्लाह उम्मीद आप लोग जान जाएंगे आगे चले। अच्छा ठीक है, नेगेटिव इमोशंस अगर ले ही लेते हैं गोलों से हम, तो हमने ये अभी तक सीखा है जिसकी समरी ये है कि जब आप इमोशंस में स्टक होते हैं, जज्बात की ऐसी कैफियत होती है, जब आप स्टक होते हैं तो आप क्या करते हैं, सही सोच नहीं सकते। इसलिए हमने देखा कि बच्ची अम्मा जो है उस समय बच्चे को थप्पड़ लगा देती है और आप अपनी दोस्त से छुट्टी कर लेते हैं और आप जो है वो पत्नी कैसे कैसे डिसीजन लेते हैं, कुछ देर बाद जाते हैं उसी डिसीजन को रिग्रेट करते हैं और कहते हैं गलती हो गई, ठीक है। तो कॉग्निशन का दिमाग यानी कि इमोशन इंटेंसिफाइड इमोशंस की दिमाग को इफेक्ट करते हैं, आप सही डिसीजन नहीं ले सकते। तो रोते हैं आप जितनी बातें कहते हैं, मैं ये नहीं करूँगी, मैं वो नहीं करूँगी, मैं उसकी शक्ल नहीं देखूंगा, मैं ये नहीं करूँगा, ये सब गलत होते हैं। बड़े खुद पाँच दस मिनट के बाद, एक दिन के बाद, दो दिन के बाद आपको एहसास आ जाता है कि अच्छा गलती हो गया। तो मतलब इस्लाम ने आपको कितने दिन अपने दोस्त से पिटनी करने की इजाज़त दी है? तीन। उसके बाद ये क्योंकि हमारी इमोशनल स्टेट हमारे पेटे से बेहतर कौन जानता है। तीन दिन से ज़्यादा मतलब आप इमोशनल स्टेट में स्टक नहीं रह सकते, उसके बाद आपको दिमाग बहाल हो जाता है, सेंसेस बहाल हो जाती है, आप दोस्त नहीं करने का टाइम हो गया, ठीक है जी। बिहेवियर इमोशनली इंटेंसिफाइड स्टेट होती है ना, इसलिए आप देखिए वैलेंटाइंस डे और खाना डे और ढंगाने डे पे इंसान क्या क्या कर रहा होता है, कोई और लोग, आप लोग नहीं, डेफिनेटली आप लोग नहीं, कोई और बच्चे उतना कर रहे होते हैं, वो क्यों कर रहे होते हैं, ठीक है। इमोशनल इंटेंसिफाइड में बिहेवियर आपका ऐसा होगा जो आपको वेस्ट जो कचरा आप पे डालेगा आप ले लेंगे, हाँ मेलो वीक भी जाओ, हाँ जी वो वैलेंटाइंस डे भी आओ, खाना भी लाओ, इसी दिन मोहब्बत का इजहार होगा, इसी दिन मैं जिन भूत बनूंगा, ठीक है। तो बिहेवियर जब कैसे होते हैं आपको नहीं समझ आती है मैं क्या कर रहा हूँ। और फाइनली बहुत इंटेंसिफाइड इमोशंस अगर आपने जज्बात पर काबू नहीं पाया तो आपकी फिजियोलॉजी पर इफेक्ट करते हैं। किसी बच्चे के पेट में दर्द हुआ एग्जाम्स पर, यस, और क्या क्या होता है एग्जाम्स पर, एंजाइटी और कोई फिजियोलॉजी, कुछ भी नहीं किया ना आपको, एग्जाम तो कुछ नहीं किया, तुम्हारे पेट में दर्द हो जाए, तुम्हें नौसिया हो जाए, तुम्हें क्या क्या हो जाए, लेकिन ये हमें हो रहा है। अच्छा हो रहा है इस वजह से कि ये जो इमोशनल स्टेट होती है आपकी फिजियोलॉजी पे इफेक्ट करती है, फिजियोलॉजी कहते हैं बॉडी के फंक्शन, अपने से बायोकेमिस्ट्री बायोलॉजी इसका स्टूडेंट है कोई यहाँ पे है स्पेशलिटी गुड, चलिए आगे चलते हैं प्लीज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से देखते हैं हम क्या क्या कर सकते हैं। पहली चीज़ आप कर सकते हैं आगे चलते हैं साइकोलॉजी में उसे कहते हैं ब्रेक द पैटर्न, ठीक है। आपको समझ आ रही है गुस्सा आ रहा है, आपको समझ आ रही है कोई मसला हो रहा है, ठीक है, साइकोलॉजी में उसे कहते हैं ब्रेक द पैटर्न। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से क्या एग्जाम्पल, छोड़ना नहीं है तो क्या करे लेट जाए। एक और किसी ने भी बोला था यहाँ पे कोई पानी, ठीक है, पानी से हम क्या करते हैं नमाज से पहले वुजू, ठीक है। वेस्ट में देयर इज अ थेरेपी विद द नेम ऑफ वाटर थेरेपी, ठीक है, बस उसको क्या ज्यादा आप पानी पीने आप ये कर लिए। अच्छा जब हम वुजू करते हैं क्या पानी का इस्तेमाल करते हैं या वुजू से आप वाज अ टर्म फॉर टेकिंग बाथ इन उर्दू गुस्ल, एग्जैक्टली शुक्रिया, गुस्ल जब आप करते हैं तो उसके बाद की जो स्टेट होती है आपकी हमेशा काम है होती है, आप नोटिस करेंगे आपको गुस्सा आपको आप ठंडे हुए होते हैं, ठीक है। तो पानी का इस्तेमाल वेस्ट में इतना ज्यादा सिखाया जा रहा है कि आप पानी या वजू भी जब अपने हाथ में वजू तो नहीं बोलते वो लोग, लेकिन इससे क्या होता है इमोशनल इंटेंसिटी कंटेन होती है, ठीक है। सर ने जो है फॉरन वाटर उठा के पानी पिए, बहुत शुक्रिया सर। आगे चलिए, मैं ये तो ना अज्यूम कर रहा हूँ सर कि आपको गुस्सा आ रहा है, ठीक है आगे चलिए। एक जो चीज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से ना साइलेंस की बहुत एग्जाम्पल होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
अल्लाह और रोजे कयामत पे ईमान रखता है उसको चाहिए कि अच्छी बात कहे या फिर अच्छी बात कहे या खामोश रहे, साइलेंसिंग, थोड़ा सा सिचुएशन को एनालाइज करना बहुत ज़्यादा बड़ी मसलों से हमें बचा सकता है। किसी ने भी मुझे रिसेंटली स्टोरी सुनाई कि मेरे अब्बा की गाड़ी का, मेरे अब्बा जो है जो खातून मुझे स्टोरी सुनाई कि उनके अब्बा जो ज़ईफ आदमी थे तो उनकी गाड़ी को किसी ने मार दिया, उन्होंने किसी की गाड़ी को मार दिया, ठीक है। सो दिस यंग बॉय कम्स आउट ऑफ द अदर कार जिसकी गाड़ी को मारा, उससे यंग बच्चा निकला, तो आप एक्सपेक्ट करेंगे यंग लोग उनको ज़्यादा गुस्सा आता है। तो बच्चा निकला, उनसे पूछा सर आप ठीक हैं, आपको चोट तो नहीं लगी, आपकी नुकसान कर दिया है, लेकिन कोई बात नहीं अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह ने मैकेनिक का भी तो रिश्ता रखा है, अल्लाह ने मैकेनिक का भी तो रिश्ता रखा है, ठीक है। थोड़ा सा उसने रुक के सोचा, जब आप सोचते हैं ना इमोशनल इंटेंसिटी कंटेन हो जाती है, इनकी जज्बात पर थोड़ा काबू आ जाता है आपको। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से ही इंस्पिरेशन लेके मेरे ख्याल से गौरव ने ये किया होगा कि एक ब्रीथिंग पैटर्न होता है जिसमें भी आप चुप कर जाते हैं, चुप करना पड़ता है ब्रीथ करने के, जिसको हम कहते हैं डायाफ्रामेटिक ब्रीथिंग, या आम से हम आम लोगों को सिखा देते हैं उनको कहते हैं डीप ब्रीथिंग, ठीक है। डीप ब्रीथिंग ये होता है कि आप अपनी नोस्ट्रल से नाक से सांस को अंदर खींचें, जिसको डॉक्टर लंबी सांसें लेने को कहते हैं, गहरी सांसें को लेकिन सिखाता कोई तरीका नहीं कि करते कैसे हैं, ठीक है। और आप उसको अंदर खींचते हैं, फिर आप अपने पेट में ले जाते हैं उसको, अपर बॉडी में ही लेके जाते हैं, क्योंकि पेट में आते हैं कि खाते रखना पेट में रखें तो पेट को फूलना चाहिए वो हवा अंदर ले जाने के नतीजे में, और उसको फिर थोड़ी देर वहीं पर रखते हैं, फिर मुँह से निकालते हैं, ठीक है। तीन स्टेप से पीट में रहने साथ कहाँ से अंदर करते हैं, नाक से अंदर करते हैं, जो लोग कर सकते हैं वो ट्राई भी कर सकते हैं, नाक से अंदर करते हैं, ठीक है, कहाँ ले जाते हैं पेट में ले जाते हैं, ठीक है। और तीसरी चीज़ बाहर कहाँ से निकालते हैं, मुँह से निकालते हैं, नहीं याद हुआ आप लोगों को, याद करा के जाऊंगी, कहाँ से अंदर लेके जाते हैं, नाक से, गुड। कहाँ लेके जाते हैं, पेट में, ठीक है। बाहर कहाँ से निकालते हैं, गुड, ठीक है, मुँह से बाहर निकालते हैं। इससे क्या होता है, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव वेज जिससे आपकी इमोशनल इंटेंसिटी कंटेन हो जाती है। कभी कभी हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, वो इस तरह से बात कर रहे थे, तीस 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 अपनी कहानियाँ सुना रहे होते हैं और बहुत परेशान होते हैं। आपके घर में छोटे भाई बहन होंगे, कि आपके घर में छोटे बच्चे तो की ज़्यादा दीजिए होंगे, बहन भाइयों के बच्चों में आप देखेंगे जब उनको रो रहे होते हैं जीत जीत के, तब उनकी बात नहीं समझ सकते, ठीक है। आप उनको ये चीज़ सिखा सकते हैं, आप पेशेंट्स उसका अम्मी की भूखों से लड़ाई हो रही है तो उनको बैठा के टीम ट्रेनिंग करा सकते हैं, ठीक है, हमारे सीख के आया हूँ आज ये कर लें, ठीक है। खाने ने खाने की शक्ल 10 साल से नहीं देखी, एक दूसरे को दिखा के थोड़ी सी डीप ब्रीथिंग करा लेंगे, इमोशंस पे काबू आ जाए, ठीक हो गया। अच्छा, सबको रिलेटिव लगे ये सब जो मैं आप लोग नष्ट नहीं किया। कभी कभी ये होता है कि आपके दो दोस्तों की लड़ाई है ना, आप उसको जाके कहेंगे कि भाई वो याद है वो बाजी ने की और बाजी ने डीप ब्रीथिंग सिखाई थी वो कर लो, वो कहीं नहीं करता मैं, जाओ कौन सी डीप ब्रीथिंग। अच्छा, इस सिचुएशन में आप ये कर सकते हैं कि उनको आप कहें कि अच्छा एक दफ़ा मैं करता हूँ एक दफ़ा तुम कर लो, क्योंकि जो बंदा बहुत गुस्से में होता है ना उसको आपकी बात नहीं समझ आ रही होती, ठीक है, उसमें डीप ब्रीथिंग कर लो डीप ब्रीथिंग कर लो उसको नहीं समझ आएगी। तो आप क्या कह रहे हैं, आप करना चाहिए, जो छोटे से बच्चा आ रहा है ना माँ को ये नहीं सिखाते, अगर बच्चों से नहीं हो तो आप कर लें, आप एक दफ़ा उसको करके देखा है बच्चों को बोलो वन फॉर यू एंड वन फॉर मी, मैं एक दफ़ा करूँ एक दफ़ा आप करें, ठीक है। तो दैट्स हाउ इट वर्क्स, आपका दोस्त नहीं करा आप कैसे जो मैं करता हूँ मेरे साथ करो, ठीक हो गया ये यहाँ तक, गुड। आगे चले जी, ग्रैटिट्यूड। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मोमिन की हर हाल में उसके अफेयर जो है वो खैर में मबनी है, अच्छा होता है उसके साथ तो शुक्र अदा करता है तो उसके लिए खैर है, उसके साथ कुछ बुरा होता है तो वो सबर करता है तो उसके लिए खैर है। ग्रैटिट्यूड में मैं आपको बताऊँ, वेस्ट में इतनी ज़्यादा रिसर्च हुई है मॉडर्न साइकोलॉजी में, और ये जो डिप्रेशन और स्किज़ोफ्रेनिया और बाइपोलर और जितनी भी आप मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर से नाम लेते हैं, उनको जब ये वाली एक प्रैक्टिस करवाई कि भाई सोने से पहले 10 चीज़ें लिख लो तुम जिसके लिए तुम शुक्र गुजार हो, अब देखिए 3 महीने के टाइम पे उनका कंसिडरेबल डिग्री ऑफ डिक्रीज आते हैं उनकी मेंटल हेल्थ चीज़ों में, ये मेंटल हेल्थ चैलेंजेस में, ठीक है। आपके घर में कोई इस तरह के इशूज़ हैं, लोग आपस में लड़ते बहुत हैं, चिड़चिड़े बहुत फैलते हैं, ठीक है, आप ऐसा फैमिली को प्रैक्टिस करने की कोशिश करें, सारे खाने में बैठें तो उनकी एक एक चीज़ बताएं आज क्या अच्छा हुआ,
इस एक चीज को यहाँ से लेकर ना खुदा का देखिए ना जिंदगी बदल जाती है। यहाँ से अगर आप स्टार्ट करें शुक्रगुजारी से, हर बंदे के पास ना लीजिए वहाँ पर देयर इज ऑलवेज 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 समथिंग टू बी ग्रेटफुल फॉर। हर एक के पास कुछ ना कुछ होता है, फुल फोकस नहीं कर पाते, नाश्ता किए बैठे हैं, खान पान चल रहे हैं, ठीक है। एक कहानी है इंसोमनिया से रिलेटेड, मेरी पेशेंट के समय का मेजॉरिटी मुझे लिखे हैं आगे करें। एक खातून खातून 17-18 साल की बच्ची थी, वो आई थी मेरे पास, तो उसने कहा था कि जो इंसोमनिया का मसला उसके वालदा का इंतकाल हो गया था। इंसोमनिया सच है क्या होता है, नींद नहीं आती है, ठीक है। तो वालदा का इंतकाल हो गया था, उसको रात को नींद नहीं आती थी, तो हमने उसके साथ सिंपल सी एक्टिविटी की ना, कैसे ट्राई करो फिर मुझे बताना कैसे है, आपको सोने से पहले 10 चीजें लिख लो या 10 चीजें, या फिर जब तक नींद नहीं आती ना कैलकुलेट करके लो चाहिए भी अच्छा है, शुक्र है मेरा बल्ब लगा हुआ है, पंखा लगा हुआ है, ए सी लगा हुआ है, शुक्र है मैं इस बल्ब पे रहती हूँ। तो उस बच्ची ने उसके बाद मुझे बताया कि अम्मी के गुजरने के 2 साल बाद मैं 7 घंटे लगातार सोई हूँ, उससे पहले मैं सिर्फ 4 घंटे लगातार सोई थी एक दफा, ठीक है। एंड वॉज ओनली आफ्टर आई स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग ग्रेटिट्यूड। आपको इस तरह से लोग आके बताते हैं ना कि रात को नींद नहीं आती, इससे वो बुढ़ी खातन आके को करके दसा, ठीक है। अच्छा मैं अपने रात से आई हूँ ना, मुझे मैं आपको क्या बताऊँ बेटा, मुझे रात को नींद नहीं आती है, ठीक। तो आप उनको बता सकते हैं, आपके हाथ कर सकते हैं, आपके पेरेंट्स हैं, आपके भाई बहन हैं, उनके साथ आप मेंटल कंडीशन देखें, या आप कभी कभी देखें आपका कोई भाई बहन है जहाँ से बात करना बंद कर देता है, आपके साथ ठीक होता बोलता था क्या हो गया, कि बात क्यों नहीं करता, ठीक है, उदास रहते हैं, अपनी सोचों में गुम नजर आते हैं, ठीक। तो वन ऑफ द एक्टिविटीज सबसे अच्छा ये कि आप मिल के करें, इस्तेमाल पे सारे लोग बैठे हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह ने खाना दिया है कि डाइनिंग टेबल पे जहाँ पे क्या बैठते हैं, उसके बाद सारे शुरू में एक चीज़ आता करें कि बच्ची में जाके उसको बताया कि मैंने अपने अब्बा को कहा कि हम मिल के करते हैं, तो उसके अब्बा ने बहुत मजाक उड़ाया कि क्या सीख के आ जाती हूँ, फिर मेरे ऊपर अप्लाई कर दी हो, पर कैसे होते हैं आप लोग भी जाकर बताएंगे कहेंगे अच्छा कौन सा लेक्चर अटेंड करके आया हो। फिर क्या हुआ कि उसने अपने अब्बा जी को इन्वॉल्व किया, क्योंकि जाकर उनकी भी वाइफ की डेथ हुई थी, बच्ची की मम्मा की डेथ हुई थी, तो और कहती है कि वो मैंने मेरी घर का पूरा ओवरऑल माहौल अच्छा हो गया, अम्मी तो वापस नहीं आई ना, आ भी नहीं सकती, लेकिन लॉस को चैनलाइज कर सकते हैं, ठीक है जी। सही है, कोई सवाल यहाँ पे आगे चले, मेरा कितना टाइम है, मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं इसको टाइम का खत्म करने की कोशिश करूँ जी। थोड़ा सा और आगे जाए, एक कहानी मैं आपको ग्रेटिट्यूड के रिलेटेड और सुना रही हूँ। एक और खातून थी सिंगल मदर थी, और बच्चे का बोलते सिंगल मदर के लिए कमाना बच्चे पालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो उन्होंने कहा कि मैं एक दफ़ा ग्रोसरी करने गई, और वो उससे पहले ये काम डालते हैं वो टेलीविजन सीख गई थी ग्रेटिट्यूड की, लेकिन मैं ग्रोसरी करने गई और मैंने देखा कि बिल बहुत ज़्यादा है मेरा, और मैं बिल्कुल से परेशान हो गई थी, अच्छा बिल इतना ज़्यादा है, फिर उनको याद आया अच्छा नहीं, वो रात को तो थेरेपी सेशन में ग्रैटिट्यूड सीख रहा है, तो मैंने कहा सब ठीक है अल्लाह ताला बिल ज़्यादा है, तो क्या हुआ मैंने किसी से उधार तो नहीं किया, अभी भी थोड़े से छुट्टे पड़े हैं मेरे बैग में, तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। इंस्टेंट भी उन्होंने अपना फोकस शिफ्ट किया, और जब उन्होंने फोकस शिफ्ट किया जिसको अंग्रेजी ज़्यादा अच्छे से समझ आती थी कहानी लिखने की, ठीक है, जब उन्होंने फोकस शिफ्ट किया तो उन्होंने देखा कैशियर ने कोई सर्टेन अमाउंट वापस कर दिए, तो कैशियर से मुझे वापस क्यों कर रहे हो, मेरा बिल तो ज़्यादा है। कैशियर बड़ा हैरान हुआ कि कैशियर ने उसको इशारा करके बताया देखिए आप ग्रोसरी स्टोर के जो बैनर्स लगे हैं, बैनर्स पे लिखा होता है कि हम 10 साल सेलिब्रेट करें अपने स्टोर पर, तो खाने खाने आइटम्स पे 50% ऑफ है। अब वो खातून कह रही है कि मैं अपनी नेगेटिविटी और नेगेटिव थॉट्स में इतनी मुबतला थी कि मैंने देखा हर जगह बैनर्स लगे हैं, मुझे भी नजर आए, ठीक है। और फिर वो आगे कह रही है कि मैं इसकी गाड़ी में आके बैठी, क्या लिखा हुआ है, आई बिलीव आई कुडंट बिलीव ऑल एट द सेम टाइम आई टुक माय कैश बैग विद माय हैंड शिवरिंग एंड माय आईज ऑल रेड अप, इट आगे देयर इज लाइक दिस एज़ आई गॉट बैक टू माय कार आई क्राइड माय हार्ट आउट आई सॉ सो मच फॉरगिवनेस फ्रॉम अल्लाह टू बी ऑलवेज फोकस्ड ऑन माय नेगेटिव एंड द थिंग्स दैट आर नॉट वर्थी इन माय लाइफ एंड आई रियलाइज दैट मेबी ऑल दीस स्ट्रगल्स in my life are the results of me always thinking about negative. Subhanallah, gratitude is so powerful and I had just witnessed an instant result of gratitude. आपके पास एक कोई कहानी हो उसके बाद ऐसी तो आप शेयर कीजिएगा, ठीक है। जितना आप पॉजिटिविटी पे फोकस करते हैं उतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी होने लगती है जिंदगी, इसलिए मुझे कहना है कि ग्रेटिट्यूड अक्षय फिर है इतनी खामोशी, अल्लाह खैर करे सुन रहे हैं मुझे, किसी जोन आउट हो गए,
अल्हम्दुलिल्लाह, सो ही इज बीइंग ग्रेटफुल फॉर हिज वाइफ जानी एंड वाइफ भी बहुत बड़ी बात है कि किसी मजमे में बैठे हुए हस्बैंड ही कह रहे होंगे आई एम ग्रेटफुल फॉर माय वाइफ, ठीक है, अ लॉट ऑफ क्रेडिट गोज टू हिम। कोई और चीज है कि क्या है, ये क्या मतलब है इस यूनिवर्सिटी में कि सारे मर्द हजरात आते हैं खवातीन ना हो जाए। जी सर, लाते में शुरू थे मेरी आंटी के यहां जो जा रहे थे तो मेन हॉल पे बड़ी स्मार्ट एलईडी लगी थी, वो स्मार्ट एलईडी लगी और जनरेटर वगैरह थोड़ा सामान ले गए, तो आंटी जब वापस आई उन्होंने देखा एलईडी वगैरह चोरी हो गई, तो बाद में अंदर कमरे में जाके देखा तो सोना पड़ा था, कह रहे अल्लाह भला करे तो सोना भी छोड़ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए इतनी पार्ट तो हो गई, चोर ने कुछ चीजें चोरी करके लेके आने का था कि मेरे बाकी तो छोड़ गया अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है पॉजिटिव। अच्छा आप अगर पॉजिटिव लोगों से मिलना, वी आर क्रेजी पीपल यार, आप सोच भी नहीं सकेंगे उन चीजों के लिए जिनके लिए वो शुक्रगुजार होंगे, ठीक है। आगे आगे मेरा टाइम एक चीज जो हमारी जिंदगी में ना बहुत ज्यादा जिसकी जरूरत है, सिक्योरिटी वाली साइड।
जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से हमें मिलती है वो रेपो बिल्डिंग की है, रिलेशनशिप बिल्डिंग की। स्पेशली आप लोग जो दावा में है ना, जो लोगों को इस्लाम की तरफ बुला रहे हैं, प्लीज थोड़ी सी लोगों से रिलेशनशिप बिल्डिंग। अगर आप किसी को पॉइंट आउट कर आउट करते हो आपने बड़ा सीख लिया है, हाउ वुड यू लाइक इट, व्हाट वुड बी द फर्स्ट रिएक्शन, या आंटी जी कौन है, कौन मेरे दुपट्टे को, मतलब वुड शी टू टेल मी यू हैव बड़ा सीख लिया। फर्स्ट स्टेप इज रेपो बिल्डिंग, आप उनके साथ थोड़ा सा रिलेशनशिप बिल्डिंग है। और होता कैसे, तो फर्स्ट स्टेप इज लिसनिंग, सामने वाले की थोड़ी सी सुन लेना, हम बहसियत के फॉर्म हमने बातें सुननी छोड़ दी हैं, आपका शुक्रिया कि आप आ गए हैं बैठे हैं मुझे एक घंटे से सुन रहे हैं। लेकिन हमने जैसे लोगों की कोई आया आपको कह मेरा मोबाइल चोरी हो गया, सो व्हाट इज द फर्स्ट रिस्पॉन्स, अच्छा तो छोड़ दो ठीक है यहाँ कह नया आ जाएगा, वो बेचारे का दिल टूटा और अफसर को आप पूछ रहे थे कहाँ पर चोरी हुआ, अच्छा कौन सा वाला मोबाइल था, अच्छा फिर क्या हुआ, सुनना थोड़ी सी उसकी दिल हल्का हो जाएगा, फिर आप उस टाइम में बता सकते हैं इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर देगा। देखो अल्लाह ने हमेशा जब किया था अल्लाह बेहतर देता है, ठीक है। तो मोमेंट भी से ना अभी छोटी छोटी ही नहीं थी, फिर लिटिल इन द प्रॉब्लम, तो सुनना सवाल जब की एग्जाम्पल देखें, तो पर्सन कम टू प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम में ही सेज आई हैव टू डू द हाईएस्ट लेवल इन मोरालिटी दैट यू कैन थिंक ऑफ। कैसे क्या और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये बात करनी है, आपने कभी सोचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिलेशनशिप सावे में आपने सोचा जो बोलो तो बोलो ऐसे ये बात नहीं करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़ी इधर आओ ठीक है मैं बताता हूँ। अभी हम जिस डी एन एज में रहते हैं पेरेंट्स के साथ मेरा सेशन होता रहता है, तो मैं उनको बताती हूँ कि बच्चों के साथ पढ़े जाए, इफ यू गो टू योर पेरेंट्स एंड टेल देम यू लाइक अ पर्टिकुलर पर्सन द क्लास, व्हाट वुड द फर्स्ट रिएक्शन बी, द ऑपोजिट जेंडर आई होप जी, व्हाट वुड द फर्स्ट रिएक्शन बी, हम उन्हीं को बताते हैं, पापा जी को बता जी डांट पड़ेगी, पॉजिटिव होती है तो उसके लिए हमें फिर आपने हदीस कोट की कि अगर उस
प्यार इस तरह की, तो इसके लिए फिर मुझे चेंज होने की कोई जरूरत है। और एक बच्चा अगर रो रहा है या किसी की खुदा ना खास्ता किसी के यहाँ फौती हो गई है, तो जैसे बात उसके लिए एक नॉर्मल रिएक्शन होगा डिप्रेशन या, तो उस हालत में उसके इमोशंस पे या उसको सैडनेस से रोकना चाहिए या मैं अपनी सैडनेस को कवर करूँ। सर ने बहुत अच्छा सवाल किया। पहली चीज़ वो ये कह रहे हैं कि अगर सारी फीलिंग पॉजिटिव होती है तो हमें फीलिंग्स पे काम करने की ज़रूरत क्या है? आपको फीलिंग्स पे काम करने से ज़्यादा उसको आप चैनल कैसे करते हैं उसकी ज़रूरत है, लेकिन फीलिंग्स पे हमारे से सवाल भी नहीं होगा, ठीक है? गुस्सा आया इस पर सवाल नहीं है, गुस्से के नतीजे में आपने क्या किया इस पर सवाल है, ठीक है? अगर आपको किसी पे मोहब्बत फील हुई तो आपने उसके नतीजे में क्या किया इससे सवाल है, बिहेवियर्स पे क्वेश्चन है, एक्शंस पे क्वेश्चन है, ठीक है? अमल करने वाला कुरान में मल्टीपल दफा आता है, ठीक है? फीलिंग्स को आप चैनल कैसे करते हैं? और उमर वगैरह वाला को बहुत गुस्सा आता था तो चैनल कैसे क्या उन्होंने चैनल करके बता दिया कि उसके नतीजे में उन्होंने क्या किया, ठीक है? तो ये पहला जवाब है। दूसरा जवाब मेरी हुई थी कि किसी की मौत पे दुखी होना इज ए नॉर्मल ह्यूमन इमोशन, उसको दुखी होने दीजिए प्लीज, कोई रो रहा है तो उसको रोने दीजिए प्लीज, ये नॉर्मल ह्यूमन इमोशन है, ठीक है? अगर इस्लाम में भी ड्यूरेशन दी गई है ना, हम लोग 3 दिन तक देवा 4-5-10 दिन तक सोख कर सकती है, तो आपकी इमोशंस की इस्लाम ने भी उसको रिस्पेक्ट की दी है, ठीक। हाँ, उसके बाद जो है फिर आप अपनी ज़िंदगी में मशगूल हो अपने काम कीजिए, लेकिन वो सैडनेस आपके साथ रहेगी, ठीक है? दैट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, ठीक है? मैं वांटेड टू टेक मोर क्वेश्चंस बट थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम योर अटेंशन जज़ाकअल्लाह खैर कथीरा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दैट ट्रूली वाज एनलाइटनिंग। जज़ाकअल्लाह खैर सिस्टर बेगा। मे अल्लाह ग्रांट अस ऑल द एबिलिटी टू लर्न फ्रॉम ऑल वी हैव हर्ड सो फार and apply it in our lives. To present a souvenir to Sister Veda, I would like to invite Wajiha Wahab, President Ananya Society. टाइम थोड़ा है माशाल्लाह, से पहले का भी सेशन बहुत जबरदस्त था, मैं जितना सुन सका कुछ बहुत फोकस के साथ कुछ बातें आपसे करनी है। सोचिएगा कि इस अदर सेशन सीरत नबी या प्रथम की सीरत पे या 12 रबीउल अव्वल पे, थिंक ऑफ दिस इन टर्म्स ऑफ मेजरिंग योर ओन लाइफ against the life of the most beloved of Allah subhanahu wa ta'ala, all of us. Kuch assertion karunga main shuru mein, kuch bold kisim ke daave karunga. Pehla daava ye hai ki jitna main Allah ke rasool ko padhunga aur jitna unko unse unko denialize karne ki aur relate karne ki koshish karunga, utna inshaallah meri zindagi meaningful फुलफिलिंग और भरपूर गुजरी। ये तो हो सकता है कि मेरी इकोनॉमिक स्टैंडिंग शायद बहुत ज़्यादा ना हो,
ये भी हो सकता है कि बहुत ज्यादा दुनिया में पीछे ना आती हो, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे अगर एक हैप्पीनेस इंडेक्स, सेटिस्फैक्शन इंडेक्स, एक डीप पीस इंडेक्स निकाला जाएगा दिल का, उसकी सारी इंडेक्सेस में मैं टॉप कर। दूसरी चीज प्रॉफिसम से मुताबिक ये कि एक बहुत बड़ा एक मिसकंसेप्शन है कि प्रॉफिसम यकीन जिंदारिटी उनको फॉलो करना डायरेक्ट उस तरह से नामुमकिन है, मगर जो प्रॉफिसम की फुट स्टेप्स पे वॉक करने की कोशिश करता है तो उसके लिए अल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ें आसान कर देते हैं। अगर मैं अपने आप को लुक बैक करूँ आपकी स्टेज पे, आई थिंक आपकी एवरेज यूनिवर्सिटी के अंदर 20 करीब होती है, तो मैं 20 में आईबीएम में अपना मार्केटिंग मेजर करा था 95 के बाद, तो बहुत सारी चीज़ें जो उस वक्त मेरे लिए डिफिकल्ट थी स्लोली ग्रेजुअली आफ्टर सो मच टाइम दैट इज पैच्ड ऑन, अब वो चीज़ें मेरे लिए एक करके जस्ट बिकॉज देयर आर सर्टेन थिंग्स यू कैन डू परहैप्स समटाइम्स मेरे स्टूडेंट आते हैं मुझे कहते हैं मैं असाइनमेंट देता हूँ ये कुछ, मैं कहता हूँ ये आदत अपनाओ ये करो, काउंसलिंग होती है तो मुझसे कोई कहता है कि जी सर दिस इज नॉट समथिंग दैट आई कैन डू, तो उनसे काउंसलिंग ये होती है कि हाउ मच टाइम विल यू टेक टू डू, मे बी यू कैन नॉट डू इट ओवरनाइट, दो दिन में आप नहीं कर सकते उसका एक हफ्ते में आप कर लेंगे, एक हफ्ते में नहीं कर सकते उसका आप एक महीने में कर लेंगे, हो सकता है काम आप एक महीने में नहीं कर सकें साल में कर लेंगे। और मैंने देखा कि मेजर ग्रो डिस्टेंस टाइमलाइन पे आपकी स्टेज से अपनी स्टेज तक तो ये टाइम बहुत होता है आदतें बदलने के लिए, अपने आप को रिफॉर्म करने के लिए और अपने आप को रीमॉडल करने के लिए सबसे बेहतरीन हस्ती की पर्सनैलिटी। तो मैं मोटी मोटी बातें करूँगा जस्ट अबाउट लीडरशिप फर्स्ट ऑफ ऑल, ये एक मैजिक वॉन्ड है लीडरशिप, जब पढ़ाते हैं लीडरशिप कहते हैं कि इवन अगर थोड़े प्रॉब्लम के अलावा भी एग्जाम्पल्स देते हैं तो हिस्ट्री के अंदर हम देख रहे होते हैं कि काम होता है जो देश नो पॉसिबिलिटी की काम हो सकता है। आप इमेजिन करें कि जो वर्ल्ड वॉर टू में जो कुछ हुआ और जो मोमेंटम और जो ताकत जर्मनी ने गेन की, अगर आप उसको हिटलर को निकाल दें तो एवरीथिंग कोलैप्सेस। फ्रांस में फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जो फ्रांस पावर बना यूरोप में और इतना बड़ा यूरोप का अक्सर हिस्सा हमने पता कर लिया, इफ यू टेक आउट नेपोलियन आउट ऑफ द होल इक्वेशन यू विल टर्न आउट एवरीथिंग कोलैप्सेस। इस तरह से आप सलातुल्लाह सलातीन यूपी को निकाल दें तो बड़ा मुश्किल हो जाता है ये इमेजिन करना भी मुसलमान जो है वो ज्यूस के हाथों से क्रिश्चियंस के हाथों से दोबारा बैतुल मक़द्दस फतह कर लें। इसीलिए ज्यूस की हमारे इंटरेस्टिंग एक कॉन्सेप्ट है और एक किताब भी है, बड़ी इंटरेस्टिंग किताब है, इतनी बड़ी किताब है, बड़ी अमेजिंग उसके अंदर स्टोरीज है, उसका टाइटल है राइज एंड किल फर्स्ट। ज्यूस इस चीज को बिलीव करते हैं कि अगर देयर इज वन पर्सन हु चेंजेस द कोर्स ऑफ हिस्ट्री, अगर आप राइट टाइम पर उसको न्यूट्रलाइज करते हैं तो हिस्ट्री का कोर्स आप अपने डायरेक्शन ले जा सकते हैं। आप पता है ना कुरान भी कहता है कि इन्होंने अपने नबियों को भी बदल दिया, तो इसी उसके तहत तो समटाइम्स वन सिंगल पर्सन कैन चेंज द एंटायर कोर्स ऑफ हिस्ट्री एंड यू कैन नॉट थिंक ऑफ एनी अदर पर्सन हु हैज डन इट बेटर देन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जस्ट लेट मी गिव यू अ कपल ऑफ कोट्स। विलियम हार्ट द 100 का राइटर जो प्रॉफिसम को डिस्पाइट बीइंग अ क्रिश्चियन कहता मैंने सबसे पहला रैंक किया है, उसकी वजह भी इंटरेस्टिंग बताता है। वो कहते हैं देयर इज नो अदर पर्सन नो अदर लीडर हु हैज बीन सक्सेसफुल ऑन बोथ स्पिरिचुअल एंड सेक्युलर डोमेन एट द सेम टाइम। लामार्टिन अल्फोंसो ये फ्रेंच सेलिब्रेटेड हिस्टोरियन फिलोसफर, वो कहता है कि वी हैव टू लुक एट द स्मॉलनेस ऑफ मींस एंड ग्रेटनेस ऑफ रिजल्ट्स, no other person, no other leader, no other figure in history gets even close to Muhammad. अभी वो लोग जिन्होंने बजाय अपने ईमान का ऐलान नहीं किया और जो ऑब्जेक्टिव या न्यूट्रल ऑब्जर्वर्स जो मोहम्मद के बारे में बात किया, तो वो क्या था, वो लीडरशिप बॉन्ड, वो मैजिक बॉन्ड क्या था लीडरशिप का, वो जादू की छड़ी क्या थी कि जो लोगों का रुख फेर देती है, तारीख का रुख बदल देती है, जो जोग्राफी सरहदों को बदल देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो चार चीजों को मैं फोकस करूंगा बिकॉज हम वर्कशॉप भी कर रहे हैं और बात करके रहे हैं तो वी आर नॉट गोइंग टू एबल टू सफिशिएंटली कवर एवरीथिंग बट व्हिच ही डिड, सो लेट्स फोकस ऑन अ फ्यू थिंग्स। एक चीज जो थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत एसेंशियल बहुत क्रिटिकल वो ये थी कि आप अलैहि सलाम का खुद जो सेंस ऑफ पर्पस था, सेंस ऑफ मिशन था, एक जो आप विजन देख रहे थे वो हाई स्पीड पे था, हमें किसी इंसान के अंदर इतनी इंटेंसिटी के साथ इतने
यानी किसी ने अपने अंदर उस विजन को उस तरह से सिमुलेट नहीं किया था, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारे। और जो कोई मोमेंट बनता था, ईमान लाता था, वो भी उसी चीज को फॉलो करता था। फॉर एग्जाम्पल रजी अल्लाह ईमान लाए, ईमान लाए उसी दिन उन्होंने जो कोई जब सुनता था उनसे मैसेज और उनकी कैरेक्टर को देखता था, तो जो नतीज तबियत के लोग थे वो कौन मुसलमान लोगों को विजन दिखाते थे। नबी करीम बता रहे एग्जाम्पल ये बातें आता है अंदर के मौके पे कि अल्लाह कुरान शरीफ में डिस्क्राइब कर रहे हैं कि साहबा की हालत, साहबा जैसे हम जैसे लोग नहीं थे, साहबा तो बहुत जरी और बहादुर शुजा थे। उनके बारे में कुरान कहता है उनके दिल जो थे वो छल के हलाक माना थे। ऐसे मौके पे भूख भी बहुत ज़्यादा थी, मुस्लिम थाउजेंड्स, जूस और कुरैश और अतफान मिला के 10,000 थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन एक बहुत सारे वाक़ थे जो आगे यूज़ करेंगे उस वाक़े के अंदर, बट एक अमेजिंग वाक्य पेश आया कि चट्टान रस्ते में आगे जिसको अंदर खोलने की कोशिश कर रहे थे वो अंदर मुकम्मल नहीं कर रहे और किसी से नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया गया, सामने पेश होगी आप अलैहि सल्लम ने दाल उठाया, उसको एक दफा मारा, वो 1/3 ब्रेक हो गए, उसमें से एक स्पार्क निकला, लाइटनिंग निकली चिंगारी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लाइटनिंग की तरफ चिंगारी की तरफ देखकर फरमाया कि मैं देखता हूँ कि सीरिया के शाम के तमाम कैसल्स तुम्हारे पाँव में आके गए। दूसरा कुदाल मारा, उसमें से दोबारा एक स्पार्क निकला, फरमाया कि मैं देखता हूँ कि पर्शिया तुम्हारे हवाले हो गए और तुम उसके कैसल्स में दाखिल हो। तीसरा कैसल में कुदाल मारा, उसमें से फिर स्पार्क निकला, फरमाया मैं देखता हूँ कि यमन या मदियन का रात आ वो तुम्हारे कदमों में आ गया और तुम वहाँ पे घूम रहे हो, मुझे दिखाया गया ससीन दिखा। मुनाफिकीन कहते हैं कि इस मौके पे इनको खाने को नसीब नहीं है और दिल उसर के हलक ना आ रहा है और ये फरमा रहे हैं कि ये बड़ी बड़ी सुपर पावर्स जिस वक्त दुनिया में मौजूद हैं वो सब हमारे कदमों में दिखे। वो कह रहे हैं कितने डिस्ट्रीब्यूशन है, जो मुसलमान हैं पक्के ईमान वाले हैं उनकी ईमान को तरबियत हो रही है, वो ये कहते हैं वो इस विजन की वजह से बहुत मोटिवेट हो और उनको सारे मौलवी किसी बात में रत्ती बराबर शुभा नहीं, इसकी वजह से उनके हौसले और बुलंद था और लड़ने की और तैयार था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिशन के जरिए से, विजन के जरिए से हमेशा अपने सहाबा को हर कुर्बानी के लिए तैयार, ये सहाबा जो थे हर चीज में, हर मिशन पे, हर इम्पोर्टेंट वेंचर में अपनी जान देने को तैयार था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक जो कम्युनिकेशन थी सहाबा के साथ वो ऐसी थी कि बार बार इस मौके पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बट्टी उठा के ले जा रहे थे और खंदक को खोदा जा रहा था, आप अलैहि सलाम ने दो पत्थर अपने पेट पे बांधे हुए थे, उस वक्त आप अलैहि सलाम अब्दुल्ला के नबाहत में शेर पढ़ रहे थे। टॉम पीटर्स की किताब रिसर्च ऑफ एक्सीलेंस में लिखता है कि जो एक्सीलेंट कंपनीज होती हैं उनके कुछ पोम्स होती हैं, कुछ अशआर होते हैं, कुछ ऐसे उनके आपस में स्लोगन्स होते हैं, कुछ दीवारों पर लिख देते हैं और आपस में बार बार चैट करते हैं, उससे एक कल्ट बनाते हैं जिससे उनकी कमिटमेंट और उनकी परफॉर्मेंस जो होती है वो किसी और ग्रुप से कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है, उसकी डेडिकेशन ज़्यादा होती है। तो आप अपने आप को उभार लें, मुझे याद है कि मैं मेरी इस शेयरों की से एक दूसरे को मोटिवेट करके एक आपको कॉन्स्टेंटली अलग अलग हिस्सा में वायर किया है दबाह का जो शेयर था, खासकर मौका के मौके पर भी और उस मौके पर भी वो अजीब अशा था। मुझे याद है कि मैं जिस 17 ईयर्स का था तो मैंने बड़ी मेहनत की, पूरी कराची में एक बड़ी पोजिशन है, तो मैं एक शेयर पढ़ता था अपने आप से और मोटिवेशन यही थी कि कोई कुरान की आयत कोई शेयर हो, तो वो मैं रात को ही जागता था और उस वक्त वे बैक जब रमज़ान दोबारा पहले मार्च में होता था तो ये मार्च में एग्जाम थे और रमज़ान थे, मैं सहरी तक जाग के तैयारी करता था और बहुत नींद आती थी, तो मैं शेयर पढ़ता था अपने आप से, खूँ हो कि जिगर आँख से टपका नहीं है मर्द, यानी मौत को खातिर करके आप कह रहे हैं कि जिगर जो है मर के आँख से नहीं निकला, अभी इतनी आपने गुहारत आपकी नहीं हुई, खूँ हो कि जिगर आँख से टपका नहीं है मर्द, रहने दे अभी यहाँ कि मुझे काम बहुत। तब वो मोटिवेशन जो थी नबी करीम सल्लम अपने खिताबत से भी, अपने अशार से भी और कुरान की आयात से, सबसे बड़ी कुरान की आयात से सहाबा को मोटिवेट करती।
क्योंकि एक चीज सबसे बड़ी लीडरशिप में ये स्टैंड आउट करती है, दूसरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर एक पर्सनल करिश्मा था। मेरी से पहले जो मदहबा साहब बात फरमाई थी, नबी करीम सल्लम जिससे एक एक ग्रुप बता रही कि टीनेजर उमर रजी अल्लाह तआला से पर्सनल कैसे कनेक्ट करते हैं। एक और बात याद है एक सहाबी का जो कि उस वक्त उनके दिल में कहते मेरे दिल में इस्लाम बातें नहीं था, यंग थे और कोई चाहिए कि अशआर गुनगुना रहे थे, इश्क अशआर अशआर होता है। आजकल का मेरे जैसा कोई मौलवी होता तो जाके डांट लगा देता कि मियाँ तुम कुछ अच्छा काम करो, तुम्हारी उम्र है और तुम इस्लाम से इतना तुम्हें ऊपर वाले नहीं आए तो किसी से मुसलमान हो वगैरह वगैरह वगैरह। बात समझ चाहते हैं कि उससे कहते हैं कि इतनी अच्छी आवाज़ है तुम्हारी, इतनी प्यारी आवाज़ है, इतनी कशिश है, मैं अपने अल्फाज बयान कर रहा हूँ उसकी तारीफ करूँ। पर कहते हैं कि तुम्हें वो अजान के अल्फाज आते हैं क्या, तुम अजान के अल्फाज भी इसी तरन्नुम के साथ इसी आवाज़ के साथ पढ़ सकते, तो अजान के प्रसंग के इस तरह से बात करने पे वो यंग साहबी अजान देने लगे। वो कहते हैं जैसे जैसे मैं अजान देते जाता हूँ तो इस्लाम मेरे दिल में घर करता चला जाता है, मेरे दिल में रसूख पाता चला जाता है। वो कहते हैं उसके बाद से मैं पक्का दिल में मेरे ईमान आ जाता है। अब अगर इस वक्त के जितने हम लीडर्स हैं, इस्लामिक लीडर्स हैं, आइमा हैं, मौलवी हज़रात हैं, वो अपनी उस कम्युनिकेशन गांठ गांठ की कम्युनिकेशन के बजाय अगर वो इस तरह से लोगों को अट्रैक्ट करें। अब मैंने कहा कि सहाबी बद्दू सहाबी है, बिल्कुल कोई कुछ नहीं आता और वो भी आए कहीं से और आके बैठे और उन्होंने उनको ट्रीटमेंट ऐसी कि जहाँ बैठे वहाँ पे उन्होंने अपना फायदा होना भी शुरू कर दिया। तो मस्जिद नबी के अंदर जहाँ पे सहाबा नमाज पढ़ते हैं वहाँ के वो स्टार्ट्स यूरिनेट और सहाबा इतने गुस्से में आते हैं और मिलेगी इंटरेक्शन पे डिपेंडेंट है। मैं अपने बच्चों के साथ, अपनी वाइफ के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ, अपने सबॉर्डिनेट के साथ मेरा क्या ताल्लुक है, क्या पर्सनल टच है। ये हर एक सहाबी अपनी जगह ये समझता है कि सबसे ज्यादा प्रॉफिट मुझसे ही मोहब्बत है। वो सहाबी फरमाते हैं कि मैं नमाज पढ़ने शुरू हुआ तो मैंने सलाम किया, नमाज में सलाम का जवाब दिया, कोई सहाबी आए फिर मैंने छीन कर जवाब दिया तो लोग नजरों से घूमने लगे, किसी ने कुछ मुझे कह भी दिया, मेरी अजीब हालत हुई। उसी नमाज में जब मैंने देखा सब घूर रहे हैं और मुझे बुरा बुरा कह रहे हैं तो मुझे मैंने उसी नमाज में उनसे कहा, हालांकि मुझे चुप कराने की कोशिश करते थे, उल्टा मैंने उनसे एहतजाज किया क्या हुआ है तो मुझे ऐसी कड़वी कड़वी नजरों से घूरते हो, मुझे ऐसा बोलते हो तो तौबा करके मेरे पड़े। तो प्रशासन ने कहते हैं बाद में सद के जाऊँ अल्लाह के रसूल पे मेरे माँ बाप और मेरे कुरबान कि जब मैं बाद में आप अलैहिस्सलाम के साथ किया कि ना उन्होंने मुझे डांटा, ना उन्होंने मुझे मारा, ना मुझे सख्ती से बात की, बस इतना कहा कि आप नमाज के अंदर सिर्फ अल्लाह से बात करें और ये जो तुम बातचीत करते हो तुम करके नमाज मना हो बहुत प्यारे तरीके से उस बात मेरे दिल में रहते। हजरत अमर बिन अल-आस बड़ा स्ट्रेटेजिक माइंड है, मेजर मुसलमानों के खिलाफ डिप्लोमेसी में नजाशी को कंट्रोल करने में बहुत जबरदस्त काम किया। ये और खालिद बिन वलीद जो है जरा देर में मुसलमान और इकट्ठे इस्लाम लाने के लिए प्रॉफिट के पास आए, दोनों की मुलाकात इतफाकिया तौर पर हो गए, एक दूसरे से पूछा। अजीब इनका वाकया है कि ये कोई उनकी तरह नहीं, तो लोग तरह नहीं थे। जिस दिन पहले दिन अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनको दावत दी और उनकी तबीयत के अंदर इतनी, उनकी फितरत के अंदर इतनी नफासत और इतना हक था, कहते ना फितरत सलीमा थी कि वो वैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अट्रैक्ट हो गया, उस्मान के उस और हज़रत जिनके मैंने नाम लिए शुरू में। हज़रत बिन वलीद जो थे वो मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट थे, जो हज़रत अमर बिन अल-आस थे वो पोलिटिकल स्ट्रेटजिस्ट थे। ये लोग तो हर चीज को रैशनलाइज करते थे, तो इन्होंने क्या किया कि हजरत इब्न बसला के डेलीगेशन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफशा भेजा। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने पहले से सोचा कि क्या चीज है जो नजाशी को अफशा के टीम को हम प्रेजेंट करेंगे तो बहुत खुश होगा। उन्होंने कहा लेदर उसको बहुत पसंद, तो मक्के से और दूसरी जगहों से लेदर ले गए और लेदर ले जब वहां गए तो संतोष नहीं थी। नजाशी ने उनसे पूछा कि व्हाट हैव यू ब्रिंग फॉर मी, क्या तुम लेकर आए। नजाशी को उन्होंने जवाब दिया कि हम तुम्हारे लिए बड़े अच्छे तोहफे लेकर आए। नजाशी उस तोहफों को देख के ही वाज ओवर द मून, बड़ा ग्लैड हुआ। इसी अस्तान में मुसलमान पर डेलीगेशन आया तो अमर बिन अल-आस ने जब
देखा कि नजाश उनसे बहुत खुश है, उनसे कहा कि ये हमारे बाकी लोग हैं, इनको हमारे हवाले कर। नजाश उस तक वो स्पीच सुन चुका था, मुसलमान हो चुका था, तो जोर जोर से अपनी नाक पे हाथ मारता था जैसे उस वक्त गौर गोरा करते थे, और यहाँ गुस्से ना आ गया। अमर उन रात तक घबराए कहीं हमें मुलवाई ना दे, पता ही ना करते, इतना गुस्से में आ गया। उसके बाद नजाशी ने कहा उन लोगों को जो ईसा बिन मरियम का मूसा बिन इमरान का पैगाम लेके आते हैं, तुम्हारे सरासर खलीफा हैं, उनको तुम सजा देना चाहते हो, तो उनसे उनको बगावत का हुक्म लगा दिया, तो तुम वापस रखो। वो बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचा लेंगे। ये कहते हैं उनकी कैलकुलेशन माइंड में चल रही है, ये क्या है, ये मोहम्मद का करिश्मा क्या है मेरे साथ सलाम, कि ये नजाशी को ऐसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, इसने अबू बकर जैसे, उमर जैसे, हमजा जैसे लोगों को कन्विंस कर लिया है। अब जब दोनों की मुलाकात होती है खालिद वलीद की और अमर बिन आस की, उनका आपस में कन्वर्सेशन बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। तो एक अभी ये है, कहते हैं कि हम जिस तरह से देख रहे हैं, जो ट्रेंड देख रहे हैं, जो हम इस ट्रेंड को अगर एक्सट्रपलेट करें तो हम इनसे अपनी गर्दन नहीं छुड़ा सकते, कि जिस तरह से तेजी के साथ उन पर गालिब आ रहे हैं। जी पता चला जी, उससे पहले जब हमजा और उमर इस्लाम लाए हैं, छठी सातवीं साल है नबूवत का, सिर्फ 38 मुस्लिम थे, तब हमजा और उमर का 3 दिन के वक्त इस्लाम लाते हैं, वो 40 हो जाते हैं। फिर हिजरत के वक्त आगे हम चले तो बदर का 313 कहते हैं, 140 और वो मुसलमान बढ़ गए। उसके बाद देखते हैं जनाब खंदक में बताते हैं 1000 मुसलमान है, हुदैबिया के बाद 1400-1600 कहते हैं। लेकिन फतह मबीन जब होती है उसके बाद ही 2000 ईमान लाते हैं। उसके बाद जो एक्सपोनेंशियली इस्लाम ग्रो करता है, उसके बाद जब नबी करीम हजरत अलविदा कर रहे हैं, उस वक्त 124,000 सहाबा के साथ सहाबा साबिया मिला। तो ये चीज खालिद और हजरत अमर बिन अल-आस नोट करते हैं, वो कहते हैं कि वी कैन सी कि देयर इज समथिंग स्पेशल अबाउट दिस पर्सन, इनके साथ तो डेडी मदद है, अदरवाइज इट डजंट ऐड अप। और फिर वो जाके नबी करीम के पास हाजिर होते हैं, मुसलमान होते हैं। लेकिन चंद ही दिन होते हैं मुसलमान हुए कि नबी करीम के पास आते हैं और एक मसला पेश आता है, तो उसकी वजह से पूछने आते हैं, अमर बिन अल-आस नबी करीम से सवाल करते हैं कि या रसूलल्लाह मैं ही हूं ना जिससे आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत है। भाई अली और फातिमा मौजूद हैं, आयशा और अबू बकर मौजूद हैं, ये सारे लोग मौजूद हैं, आपको कैसे लगा कि सबसे ज्यादा एब्सोल्यूट टर्म्स में आपसे मोहब्बत करते हैं, बस सबका ताल्लुक कैसा। बड़ी मजेदार बात इसलिए हुई कि वो रात को उनको मुस्लिम की जरूरत पेश आती है और मुस्लिम नहीं करते, तो उनको सहाबा एतराज़ करते हैं, प्रॉफिट उनको बुलाते हैं या खुद प्रॉफिट के पास जाते हैं, वहाँ पे कहते हैं से कहते हैं उनसे कि मैं तुम्हारे बारे में सुना अमर बिन अल-आस कि तुमने रात में जरूरत पड़ी मुस्लिम की, तुमने मुस्लिम नहीं किया। तो आयत कोट करते हैं कि अल्लाह ताला कुरान में कहता है अपने आपको नफ्स को हलाकत में मत डालो, और या रसूल अगर मैं रात में मुस्लिम करता तो मेरी तबीयत ऐसी से ऐसी थी, पानी ऐसे से ऐसा ठंडा था और मैं पता नहीं बच पाता नहीं। नमाज के मसाइल दूसरी चीजों के साथ पढ़े तो परसों एक वाक्य मैंने पढ़ा बच्चों के सामने अपने घर वालों के सामने। एक अमेजिंग चीज ये एक्चुअली माइंड बॉगलिंग चीज है आपको इस तरह का पैराडॉक्स का हल को बताया था आपको जरूरत हो चाहे इस बात को कि एक शख्स है जो जितनी गुड की फोर्सेस है जितने इवन फोर्सेस का सरबरा इब्लीस है ना, सारी फोर्सेस ऑफ गुड का जो लीडर है वो मोहम्मद अलैहिस्सलाम को सलाम। उसका बड़ा सबसे बड़ा सबूत ये है कि जो सारी फोर्सेस ऑफ गुड्स हैं वो सारी जमा हुई हैं मेराज के वाक्य में बैतुल मक़दस में। वो सारे जमा होके जब नमाज पढ़ते हैं तो जो इमामत कराता है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब वो मोहम्मद अल्लाह का रसूल जो है उसको 23 साल का मुख्तसर टाइम दिया गया। मेरे ख्याल यहाँ बहुत सारे 23 साल के लोग बैठे हुए हैं, उनको पता है 23 साल क्या होगा और आगे वाला 23 साल के साथ जाना। इस 23 साल के अंदर उनको मैंडेट दिया गया है कि क़यामत तक आने वाले आखिरी इंसान तक और ज्योग्राफिकली एंटार्क्टिका से लेके नॉर्थ पोल तक और अलास्का से लेके वेस्टर्न साइबेरिया तक, ईस्टर्न साइबेरिया तक, सब जगह आपने लोग दीन पहुंचाने का प्रोग्राम पहुंचा, राइट। लेकिन आपको टाइम 23 इयर्स दिया। उसके अंदर अब मैं वाक्य में पढ़ रहा हूँ, वाक्य पढ़ रहा हूँ, सहाबा के साथ बैठे हैं और सहाबा जो है वो खाने पीने की बातें करते हैं,
बातें कर रहे हैं और पास्टर उसमें इंगेज हो रहे हैं और उनका थोड़ा बहुत उनसे पूछ रहे बातें और उनको रोक टोक नहीं कर रहे मियाँ तुम लोग भागते हो दुनिया से तुम तो आखिर से भागते हो तो दंगा ना करना चाहिए तो क्या खाने पीने की बातें कर रहे और उसी दौरान में सहाबा कोई जोक ट्राई करते थे पास्टर भी मुस्कुराते उनके साथ पानी जमीन को गिरने नहीं देते एक दूसरे से लड़ते उस पानी के और जब वो पानी किसी को नहीं मिलता जिसको मिला तो उसके हाथ पर लगा के मुंह पर लगा उनका थूक जमीन पे नहीं गिरने देते उनसे ऊंची आवाज में किसी की हिम्मत नहीं बात करती इनके सामने नजर नहीं होती और जब कोई हुकुम देते हैं तो ये उसको बजा लाने के लिए टूट पड़ते मैंने ऐसा कहीं देखा तो ये भी अपनी जगह है यदि प्रॉफिस का अंदाज कैसा है आपका अंदाज ऐसा है तो खड़े हुए साहब नहीं जन्नत की दुआ करती जन्नत में जाएगी इस शक्ल में उसका बदल जाए थोड़े देर मौका लेके कहते हैं कि अम्मा तू फिक्र करती हो जवान होके जाओ जवानी के साथ जाओ और ये पूरी स्ट्रैटेजी है कम्युनिकेशन के अंदर भी किसी को थोड़ा सा टर्न ऑफ करो उसके बाद उसको एलिवेट करो तो अलग बात होती है एक साहब आदमी कहते हैं उसने बड़ा सुना आपके पास ऊंट वगैरह आए हैं इसमें मुझे तकलीफ बड़ी देर आदमी को तकलीफ है गरीब आदमी हो मुझे ऊंट दे नहीं नियम है तो तुम्हें ऊंटनी का बच्चा दे सकते का बच्चा मेरे क्या फायदा मेरी बड़ी फैमिली है सब उस पर बैठे कैसे सब ये बताओ कि कोई ऊंट ऐसा है जो ऊंटनी का बच्चा ना हो मैं ऊंट तुमको दूंगा ऊंटनी का बच्चा ही होगा तो प्रॉफिसम के पास के टाइम कहाँ से आ रहे हैं अब वो जो घर में देखे अब मैं दीदार हो गया अब मुझ पर जो है ना वो मैं समझ गया कि वलायत के कुतुब दाद के बच्चे पर पहुँच गया कुछ मैंने शायद तकलीफ में मुबला दिया किस खानका में चला गया वो बड़े आलम के पास बैठ गया अब मेरा ट्रीटमेंट अपने छोटे भाइयों के साथ बहनों के साथ अपने वालदैन के साथ जो अभी भी बॉलीवुड की फिल्म देख रहे हैं निहायत कंडीशन नहीं मैं उनको कहता हूँ यार ये लोग तो बस अल्लाह ने कहा हावी और नासिर होकर मेरे माँ बाप और भाई बहन ना होते तो मैंने सब देखा भी मेरे दिल में तनक्कुर रख रहे हैं ऐसा उस प्रोसेस को वाली स्ट्रैटेजी को अगर हम फॉलो करते तो उनके वालदैन भी फिर भी पाँव दबाते बॉलीवुड की मूवी देखते वक्त दबाते खुद अपने आंखें हटा लेते लेकिन उनके साथ एसोसिएट करते कोई ऐसा जुमला ना कहते कोई ऐसा आपको नॉर्मल वर्बल क्यू से भी क्वेश्चन ना करते जिससे उनकी जरा सी भी दिल आजारी हो छोटे भाई बहन उसके साथ और क्रिकेट खेलते उनके साथ और रूढ़ होते आप समझ रहे इस बात को इट्स अ वेरी फाइन पॉइंट कि ह्यूमन साइकी जिस तरह से वर्क करती है नोबडी वाज अ मास्टर ऑफ ह्यूमन साइकोलॉजी एज आवर प्रॉफिट वाज मैं बहुत आपको उसकी मिसाल देता हूँ लोगों को ये जिन जिन को जुमला इस्तेमाल करता है going into the reaching out into the cut of the people grabbing them there prasanam ek manik bin off hai bada interesting character lagta hai samjhi gaya baat par manka pata ho chuka hai aur next jo frontier hai wo hawazin ka hai aur ghazwa hunain hoti hai aur ghazwa hunain mein hawazin ka jo chief hai manik bin off aur zabardast resistance offer ho gaya aur musalmanon ke kadam khade hain hawazin jang ke kehte hain kya main apne nabi nahi hu क्या अल्लाह की मदद मेरे साथ नहीं है और सब वापस आते हैं रिवाइव होते हैं और फिर बड़ी मुश्किल से हालांकि ये वो ओकेजन है जबकि काफिर जो थे 1/3 थे मुसलमान जो थे वो 3/4 ज्यादा थे लेकिन चूंकि उनको थोड़ा सा उसमें नए लोग भी थे नए कन्वर्ट्स भी थे और उनको ये था कि जी आज तो हमें कैसे हरा सकता है क्योंकि हमारी इतने ज्यादा लोग हैं हम लोग और इतने हम लोग वेल इक्विप्ड हैं कि ये कोई हरा सकता अल्लाह उसको दिखाने के लिए दिखाते कदम उठाते लेकिन बाद में मुसलमान पर तैयार होते हैं और ये रिट्रीट करते हैं ये पाई के तले
बनो सभी से पना मांगते हैं और 5 मिनट ट्रीट करके चले जाते। तो मालिक विल ऑफर अभी का सिस्टम एज अपोज टू उसको और एंटेगनाइज करें और एलिनेट करें, प्रोसेस उसको ऑफर करते हैं। कहते हैं कि जितने तुम्हारे फैमिली मेंबर्स औरतें बच्चे आपका कुछ जमाने में गुलाम बनाते थे और जितना लाइफ स्टॉक तुम्हारे हाथ लगा है उस सब को हम तुम्हें वापस कर देंगे, तुम अगर वापस तुम माफी मांग के कर तले से बाहर निकलाते हो हमारे साथ पीस करते। तो वो नहीं मानता, आपको 20 दिन गुजर जाता है, प्रोसेस बूटी और बूटी जो कुरान की आयत है उसके मुताबिक डिस्ट्रीब्यूट करते। जब वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है उसके बाद मालिक ने ऑफ प्रोसेस फिर भी बुक करने की कोशिश कर रहे हो, उसको इंगेज करने की कोशिश कर, तो एक पॉइंट आता है जिससे वो किसी बात पर प्रोसेस की जेनरोसिटी से उनके एक्ट से वो आता है, वो प्रोसेस से निगोशिएट कर। प्रोसेस कहते हैं देखो अब तो मैंने बूटी डिस्ट्रीब्यूट कर दी लेकिन मैं अपनी जितनी मेरे मेरे खानदान बनू हाशिम ने ली है और जितने मेरे साहबा है उनको तरकीब दूंगा कि वो जितनी बूटी है वो तुम्हें अभी भी वापस करें, लेकिन ये उनकी मर्जी पे है कि उनका प्रॉपर्टी राइट्स का स्टेटस हो चुका है तो चाहे वो करें। तो ज्यादातर प्लान जो है मालिक बिन औफ को हवाजन प्राइड को उनकी सारे मेन बड़ी उस वक्त माल समझा जाता था, जो आप गौर कर रहे होते थे उसके जितना भी छाप अल्लाह के लिए आप कर रहे हो आखिर में होता था कि उसका कॉम्पनसेशन होता था, तो सब ने वापस कर दिया एक या दो ट्राइब्स को के अलावा सब ने वापस। मालिक बिन औफ न सिर्फ मुसलमान हो जाता है बल्कि इब्ने इसहाक अपनी तारीख में लिखते हैं कि मुसलमानों की तरफ से जबरदस्त जिहाद कर और आगे तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है जिसे मुसलमान लोग कहते हैं आई हैव सीन अ मैन हु इज बोथ मैग्नानिमस जेनरस एंड समबडी हु इज मोर मोर कैन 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 जी की प्रॉमिस कीपर देन हिम। आप वादों का पक्का जिन बड़े दिल वाला मैं आप अलैहि सलाम से किसी और को देखा नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो स्ट्रेटजी होती है आप सोचिए बड़े एक और सीन इमेजिन करें, अभी बदर हुई है, अभी उहद हुई, अभी खंदक हुई, राइट। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जो मिलिट्री जो जो प्रोफेसर की सीरत को बड़ी क्लोजली एनालाइज करते हैं कहते हैं कि प्रोफेसर सल्लम को यूजली टेक हिज एनिमी बाय सरप्राइज, ही वुड डू समथिंग दैट हिज एनिमी इन हिज वाइल्डेस्ट इमेजिनेशन कैन नॉट पिक अप। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अगले साल ही मुसलमानों को विदाउट इक्विपमेंट तलवार को जो होता है अरबों के लिबास का हिस्सा होता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पहुंच जाते हैं और कहते हैं हम उमरा करना है। ये आखिर कहते हैं हम रिएक्ट कैसे करें इस चीज को, ये हमारा पक्का दुश्मन जानों की दुश्मनी है, ये बगैर आर्म्स के हमारे डोर पर खड़ा है, कहता है उमरा करना। अच्छा उस वक्त कुरैश की जो रिवायत थी उसके मुताबिक कुरैश मना नहीं कर सकते, उनका ट्रेडिशन था उसके मुताबिक मना नहीं कर सकते, तो वहां पर बड़ा बिल्कुल कंसल्टेटिव वे में चले जाते हैं कि दरवाजे खोलो मुझे उमरा करो मेरे लोग आए। अब वो नेगोशिएशन चल रही है उसके बाद में, अच्छा इसी तरह से नबी करीम जो उमरा करते हैं तो उसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना उसी पॉइंट पर जब वो उसमें जब एक बड़ी बड़ी इज्जतदार बात है जब उसकी टर्म्स क्या होती हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े मास्टर नेगोशिएटर हैं। मास्टर नेगोशिएटर उसको कहते हैं जो कि जिसको अच्छी तरह पता होता है कि मुझे क्या चाहिए, किसी भी नेगोशिएशन टेबल पे आपको क्लियर आइडिया है मुझे क्या चाहिए, व्हाट इज इट दैट आई कैन लेट गो। तो प्रोसेस को जो चाहिए था वो ये चाहिए था कि अमन स्टेब्लिश हो जाए जल्द मन को ये चाहिए था कि ओपन में दावा कर सकूं हम खुले कर सके पूरे सऊदी जो सऊदी पेनिनसुला कहलाता है और जो एक्सटेंडेड उसकी बाउंड्री से हम खुले कर सके और दावा दे सके और लोग मुसलमानों के एक्शंस को देख सके, लोग ऑटोमेटिकली मुसलमान होना शुरू करेंगे प्रॉफिट के पता। तो उसमें जो डिफीटिंग टर्म्स में जिसमें सहाबा भी अपसेट होते हैं कि इस साल नहीं अगले साल नहीं, तो बड़ी डिफीटिंग टर्म्स थी जो कुरैश के ट्रेडिशन के मुताबिक प्रॉफिट को रिफ्यूज नहीं कर सकते, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये डिफीट मान लेते हैं तरह से है पर फिर डिफीट है रियल डिफीट नहीं। दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस डिफीट इस टर्न पे भी एग्री कर जाते हैं कि अगर मक्के से तो मुसलमान होके मदीने आएगा तो उसको वापस कर दिया जाएगा, लेकिन मदीने से अगर कोई काफिर होके मक्के जाएगा तो उसको वापस नहीं किया जाएगा। अब कोई भी देख रहा है तो कहेगा यार आप ऐसी टर्म क्यों स्ट्रक्चर कर रहे हैं, इट इज नॉट फेयर, दोनों तरफ से तो एक ही होना चाहिए, दोनों तरफ से वापस होना चाहिए, दोनों तरफ से वापस होनी चाहिए, ये क्या है कि देखते हैं हम के कैन टीच इट टू। तो उसके पास हम सहाबा भी बड़ा अपसेट होते हैं कि वापस क्यों जाए, हम टर्म्स पे क्यों कर रहे हैं, क्या हजरत उमर तो उतना आगे पूछते हैं कि आप अल्लाह के नबी हैं तो आप ऐसी शिकस्त पे टर्म्स पे क्यों कर रहे हैं। ये भी आपको वाक्य पता है कि वो सहाबी होते हैं वो एहराम ताबी के तैयार नहीं होते, वही लोग जो हुक्म पे टूट पड़ रहे हैं इस मौके पर उनके जज्बात इतने हाई हैं वो एहराम नबी करो कह रहे थे एहराम ताबी वापस जाए,
उनका तो एक अल्लाह का जज्बा है, इनाम जब मानता है कोई तलबे पढ़ लेता है, लबैक अल्लाहुम्मा लबैक पढ़ लेता है, उससे इनाम करवाना तो आसान है, हम जैसे लोगों से करवाना आसान नहीं, सहाबा तो और जज्बे से गए। तो उम्मे सलमा कहती है कि उनके या रसूल अल्लाह आप इनाम उतारें, आप हलक करवाएं, आप कुर्बानी करें, जैसी पसंद ही करते हैं सारे सहाबों को करो। लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग चीज ये होती है कि प्रॉफिट सलम जब अगले साल आते हैं तो तीन दिन का क्या होता है, तीन दिन सारे जो कुरैशी हैं ये पहाड़ियों पर चले जाते हैं और मक्का जो है मुसलमानों के लिए छोड़ देते हैं। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज इसमें क्या हो रही है कि कुरैशी जो है अपनी मर्जी से मुसलमानों को हरम में आने की इजाजत दे रहे हैं, एट द सेम टाइम उनको ऑब्जर्व भी कर रहे हैं। जब ऑब्जर्व कर रहे हैं मुसलमानों की इबादत को, उन्हें ऐसी जबरदस्त अट्रैक्शन है। इसी तरह हम सुनते हैं कि कोई गोरा था, कोई यूरोपियन था, कोई अमेरिकन था, वो मुसलमान पासपोर्ट बना के स्नीकिंग कर दिया, मक्के मदीने चला गया और जहां पे उसने देखा उसके बाद मुसलमान हो गया, क्योंकि उसकी अट्रैक्शन उसकी जो पर्सनल उसको देखता है उसके अंदर अल्लाह ने अजीब एक कशिश रखी। तो ये जो जो लोग देख रहे होते हैं वो कहते हैं, अच्छा वो फिर भी कहते हैं उनमें से जो उमर बिन सुहेल होता है कहता है ए मोहम्मद मैं तीन दिन का घर तीन दिन में तुम वापस जाओ। प्रॉफिट क्या करते हैं उससे वो कौन से वजन धारा में स्पॉन्स होती है उनके साथ अल्लाह ने मेमुना होता उनके साथ प्रॉफिट का निकाह होता। तो प्रॉफिट ये सारे रेश को दावत देते हैं कि तुम इस वली में मेरे साथ शिरकत करो, क्यों, क्योंकि वहां पे एक रिलैक्स एनवायरमेंट होगी, उनसे बात करेंगे, आइस ब्रेक होगी, जब उनसे बात करूंगा तो इस्लाम का कबूल करना आसान हो जाएगा। पता है मक्का के बाद जब ये मुसलमान होते हैं तो प्रॉफिट अंसारी सहाबियों को कम बूटी देते हैं और ज्यादातर बूटी नए मुसलमानों तक तकसीम कर देते हैं। हंड्रेड ऑफ क्यागर उन लोगों को जो बिल्कुल दुश्मन थे और अब अभी ऊपर पर मुसलमान, क्योंकि उनके दिल में इस्लाम पेनिट्रेट कर जाता है कासिम की इस एक्ट की वजह से। तो अंसारी सहाबी जो फील करते हैं कि सारा साहब तो हमने कासिम कर दिया और आखिर में सारी और बूटी दुनिया की ले जाए, तो नबी करीम इतनी जबरदस्त इफेक्टिव तकरीर करते हैं उनके सामने और उनके आखिरी जुमला जिसका पंच लाइन होती है, क्या तुम्हें नहीं पसंद कि दूसरे लोग मालो दौलत के साथ दुनिया की चीजों के साथ चले जाए और तुम अल्लाह के रसूल को पसंद करो। और सारे अंसारी सहाबा दे ब्रेक डाउन इनटू टीयर्स, रोने लग जाते हमें अल्लाह का रसूल काफी, हमें अल्लाह का रसूल काफी। प्रॉफिट की जो कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी है, लोगों की साइकोलॉजी को समझने की स्ट्रेटजी है, वो चीजें प्रॉफिट को हर जगह आसानी करती है। मैं बहुत दृष्टि वाक्य आपको बताऊं, अभी जो जितनी भी तहरीकें चलती हैं, जब नए मुसलमान होते हैं तो हमारे जज्बात बड़े हाई होते हैं, तो किसी भी जमात को देख लें, ये उनको तो आईएसएस वालों को छोड़ ही दें तो बिल्कुल ही क्रेजी है, लेकिन अगर हम नॉर्मल किसी जमात को देखें एक बड़ा जज्बा होता है। उस जज्बे के अंदर प्रॉफिट की जो मिजाज है, जो उनकी जो हिकमत है, उसको हम भूल जाते हैं। मैं आपको चंद क्विक एग्जाम्पल्स देता हूँ। आप इमेजिन कर सकते हैं कि किसी वॉर में जहाँ पे ऑड्स आपके अगेंस्ट हों, प्रॉफिट बजाय इसके फाइट करने के अगले को किसी पेमेंट के जरिए या किसी दुनियावी रिवॉर्ड के जरिए से उनको उनको जो है वॉर से टॉक आउट करने की कोशिश करिए, इमेजिन नहीं कर सकता मैं, किसी मेंबर से मैं नहीं बताया। लेकिन इसी अंदर के मौके पे जब वो दिल उछल के हक में आ रहे थे तो प्रॉफिट ने 4,000 के करीब जो थे ना कुरैशी के और 6,000 के करीब गतवान और उनके अलाइंस थे। प्रॉफिट साहब डिस्कस करते हैं कि अगर हम मदीने की नेक्स्ट 3 इयर्स की 1/3 या हाफ प्रोडक्शन इनको प्लेस कर देते हैं गतवान को, कहते हैं और कहते हैं कि इनकी तो हमसे बहुत सच्ची दुश्मनी नहीं है, इनको तो जूस ने ड्राइव करके लेकर आए, तो इनको काउंटर ऑफर करते हैं और उनसे कहते हैं पीछे हट जाए। अब साहब कहते हैं सुबह आगे बात करो, प्रॉफिट कहते हैं मुझे तुम्हारी जानों की परवाह है। बहुत बड़ी बात है, अगर आप सोचे थोड़ी देर के लिए, हम इमेजिन नहीं कर सकते कि प्रॉफिट अब ये सोचे ना लाल मस्जिद में जो कुछ हुआ, आप ये सोचे कि तहरीर स्क्वायर में इजिप्ट में जो कुछ हुआ। अल्लाह से रुजू ऐसे क्या किया है, साहब उठाए रसूल अपने आपको हलाक न करते, अल्लाह की मदद आ गई, जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं अल्लाह की मदद आ गई, इतना अल्लाह सुब्हान तआला का जो रसूल है हमारा ख्याल करने वाला।
अगर इस बात को इस बात पर फोकस करूँ तो बड़े गौर से सुनिएगा कि जिस तरह से कुरान के अंदर जो पढ़ेगा उसे हिदायत हासिल करेगा अल्लाह ताला उसको ऊंचा कर देंगे। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की तारीफ की किसी ने जब वो 3 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर पे हुक्मरान थे तो उमर ने कहा कि मैं बताऊँ मैं हूँ कौन, मैं मेरी खाला मेरे बारे में कहती थी तुम नालायक आदमी हो, तुमसे पूछ भी नहीं जा सकते ढंग से। उमर तुम कितने नालायक आदमी हो तो पूछ भी नहीं जा सकते ढंग से, ये कुरान है ये दीन है जिसने हमें यहाँ तक पहुँचा है। तो अगर इस वक्त मैं और आप ये दो चीजें हैं जो अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह की किताब और साहिब किताब यानी उनकी सुन्नत उनकी सीरत, अगर मैं आहिस्ता आहिस्ता इसे तालीम कराऊँ इसको पढ़ूँ इसके अंदर जो सब चीज़ें हैं उनको समझने की कोशिश करूँ, आमतौर पर हमारे जो खुतबे होते हैं या मदा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है उसकी भी एक जगह है लेकिन मसाजिद में जुमे के खुतबों में आमतौर पर हम ये जरूर बात करते हैं कि नमाज में कितनी करते हैं उस मसाजिद में वो बिल्कुल अपनी जगह है। और ये बात मैं आपको कह दूँ कि एक बहुत बड़ी वजह अल्लाह के रसूल की सक्सेस की नो डाउट हर चीज़ में जिस तरह से वो अल्लाह से अलाइन थी पिछली किताबों में मूसा के सहीफों में ईसा के सहीफों में जहाँ पे इब्राहिम के सहीफों में जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कहीं कहीं मोहम्मद कहीं अहमद आया है तो आपके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये ऐसे होंगे कि मुझे कभी नाराज़ नहीं करेंगे हमेशा मुझे राजी तो असल की बहुत बड़ी मदद पावर आता था। देखिए एक स्टेज वो होती है नबूवत की मूसा अलैहि सलाम के वाक़या सुना ना जब उन्होंने आग जब वो आग देखी तो आग के पास चले गए जब हजरत मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे हाथ में क्या है उन्होंने कहा ये कसा है मेरा और मैं इसे पत्ते झाड़ता हूँ उसे टेक लगाता हूँ इसको जमीन पर डालता हूँ जैसे वो जमीन पर डालते हैं वो अजदा बन जाता है जैसे अजदा बन जाता है तो हजरत मूसा क्या करते हैं ये रिएक्शन तो लगता है जैसे किसी बैगे यूनिवर्सिटी के किसी ग्रेजुएट का या रोटे सिस्टम का रिएक्शन है वो देख कर उनको भाग रहे हैं राइट लेकिन हजरत मूसा अलैहि सलाम अर्ली स्टेज में होते हैं यूँ हजरत मूसा है कि जब पीछे से फिरौन आ रहा है और आगे समंदर है उस वक्त सारे उनकी सीधी बातें कर रहे हैं और वो हजरत मूसा अलैहि सलाम कहते हैं कि मैं अल्लाह के वादों को मुझे पूरा यकीन है वो जरा भी घबरा वो एक आगे की स्टेज है नबूवत वो इब्तदाई स्टेज है आगे की स्टेज है नबूवत। तो ये जो हमारा मुहावरा अंग्रेजी में कहते हैं बिटवीन द डेविल एंड द डीप ब्लू सी डीप ब्लू सी आगे और डेविल पीछे है ग्रॉन पीछे तो इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहले होता है तो उनके ऊपर वो हल ताली होती है जब वो देखते हैं होराइजन पे एक मखलूक है जिब्रील अलैहि सलाम को पूरे वक्त पे आसमान और जमीन जो है वो कवर्ड है और एक ही मखलूक है जिब्रील अलैहि सलाम का साइज जो है उसके साथ वो इतने घबराते हैं हजरत खदीजा उनको घर जाके काम करती है जमीरूनी जमीरूनी मुझे कंबल उड़ाओ मुझे कंबल उड़ाओ खदीजा उनको उनको काम दाम करती है बराबर ये इब्तदाई स्टेज है कि वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने अलाइन है अल्लाह से उतना उनके दिल में इत्मीनान है कि वो किसी चीज से नहीं डरते और अल्लाह को ऐसे साथ दिया हुआ है। वो आपने वाक्य सुना एक मौके पर जहाँ पे सहाबा ने पड़ाव डाल दिया और नबी करीम अकेले कोने में थे एक बद्दू आता है आपसे तो तलवार दफ कर रखी होती है मैदान से निकालकर मोहम्मद अब बताओ कि तुम्हें मेरे हाथ से कौन बचाए और आप सबकी निशानी पे एक बल नहीं पड़ता इतना में इतनी सी तब्दीली नहीं होती अल्लाह और क्या वो अल्लाह की पावर थी क्या वो इतना था कि उस बंदू के यहाँ से तलवार मिल जाए तो बस उसको लपक को उठाकर बता मुझे कि तुम्हें मेरे हाथ से कौन बचाए सहाबा जमा हो जाते हैं सारे तो हम सबके लिए इतना होता है और एक भरोसा होता है अल्लाह कि ये देखिए बहुत जरूरी है बड़े बड़े काम करने के लिए ये अल्लाह पे भरोसा अल्लाह पे रिलायंस अल्लाह पे तवक्कुल ये दिल की डीप हालत है तो इसको मुझे लर्न करना है अल्लाह से ऐसा ताल्लुक बनाना है कि मुझे पता है कि अल्लाह ताला मेरे साथ हुआ माकुम अइनमा कुंतु वो तुम्हारे साथ है जहां पर तुम चले जाओ तो ये चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लास्ट चीज प्रॉब्लम की जो ह्यूमन एंजाइटी पे बात आती है इमोशनल डिस्टर्बेंस पे बात आती है लोगों को साथ देने की बात आती है एक मौका था बनी मुस्तलक में कि जब एक उबादत साम रजत से एक अंसारी सहाबी गलती से शहीद हो गया और इसको मुनाफिकीन यूज करते हैं टू फ्यूल द एनमिटी बिटवीन सहाबा बिटवीन महाजरीन सहाबा एंड अंसारी सहाबा और खरी होता है कि आपस में छक्के अरब जो होते हैं बड़े गर्म और बड़े जोश वाले लोग होते हैं तो करीब होता है कि इनकी तलवारें निकल जाती हैं तो प्रॉफिट उनको तरतीब देते हैं उनको किसी हद तक रेप्रिमांड करते हैं और कहते हैं तो जारी कर लेकिन वो जज्बे से तकदीर से खत्म नहीं होते तो प्रॉफिट उनको चलाते हैं 3 दिन 3 रात उनको थकाते हैं बुरी तरह और रात में जब वो कहीं पड़ाव डालते हैं तो सिर्फ साबित होते हैं कि कुछ खा पी के नमाज पढ़ के गिर जाओ नींद पूरी कर फिर उसके बाद प्रॉफिट उनको अगले दिन चलाते हैं सो मच सो दैट कि 3 डेज के बाद जितनी इन्फ्लेम फायर होती है वो सारी की सारी बुझ जाती है और सारे नॉर्मलाइज होते हैं
और फिर सेंस स्टार्ट्स प्रिवेलिंग, गलत सोची कम हो जाती है और उसके बाद जो फितना होता है वो खत्म हो जाता है, मुनाफिकी एक्सपोज हो जाता है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्ट्रेटजीज को देखना है तो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि प्रॉफिट हिजरत के वक्त बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में हिजरत करते हैं। ठीक है, प्रॉफिट की मदद अल्लाह ताला करते हैं, वो पिजन के नेस्ट से भी और स्पाइडर के वेब से भी, लेकिन प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कि अपनी स्ट्रेटजीज होती है, किसी को पता नहीं चलता, ऐसे मामले में निकलते हैं, अली को सुला के निकलते हैं, वो तो ये समझ रहे होते हैं कि अली की वजह मोहम्मद सो है, और जब निकलते हैं तो अबूबकर के बेटे पीछे से सारा राशन और सारी सप्लाई समझा है, और उनके गुलाम होते हैं मोहम्मद अबूबकर के, जो अपना सारा जो हर्ड होता है वो इस तरह चलाते हैं कि जितने कुछ स्टेप्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं। अब ये आइसिस को और फलां को, दाइश को और फलां जमात को, फलां जमात को ना बताओ तो यार कि स्ट्रेटजी भी कोई चीज होती है कि नहीं होती। जब कोई तुम हदफ चाहते हो तो अल्लाह के रसूल तो बड़ा स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेटेड वे में दुश्मन के डिस्पाइट कि वो अल्लाह के रसूल है और उनके साथ जो मदद है, उनके साथ जो फैसला कर रहे हैं, किसी के साथ भी करने वाले, उसके बावजूद वो पूरी स्ट्रेटजी लगा रहे और हर हिम्मत को सामने रख के उसके बाद चल रहे हैं। और यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि जी इस्लाम फैल जाए, सारे ममालिक मुसलमान हो जाए, सारे दीन, इसलिए कि मेरा मैं बहुत ज्यादा ये क्या कहते हैं जहां बरसती है मेरे अंदर, मैं मुल्कों इसलिए कि वो बच जाए, इसलिए कि वो जहन्नम के आग से बच जाए, इसलिए कि मेरे पास जो खैर मुझे दी है अल्लाह ने वो खैर उनको भी मिल जाए। तो क्या उस प्रोसेस के अंदर तुम्हें आगे 100 साल सोचने की जरूरत नहीं? क्या तुम्हें स्ट्रेटेजाइज करने की जरूरत नहीं? पता है मक्का के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल रहे हैं और ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, ना अम्मा आयशा को पता, ना अबू बकर को पता, रजी अल्लाह तआला अन्हु दोनों को ही पता कि करना क्या है भाई, ये ज़ाबे अटैक करने जा रहे हैं, फलां क्राइम पे अटैक करने जा रहे हैं, ये पता पता करने जा रहे हैं, वो तो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। प्रॉफिट सल्लम जो थे वॉर स्ट्रेटजीज में वो टेक हिज एनिमीज बाय सरप्राइज, खैबर की फतह के वक्त प्रॉफिट सल्लम रातों रात इतनी तेजी के साथ पहुंचे थे कि सुबह यहूदियों को उनके इंटेलिजेंस नेटवर्क बहुत बड़ा था, स्पीड ऐसी थी कि उनको पता था सुबह जब फार्मर्स बाहर निकले हैं तो जब देखा कि पहुंचकर आदमी सामने खड़ी है तो वो भागते हुए रिट्रीट करते मोहम्मद आ गया, मोहम्मद आ गया मेरे साथ सलाम। तो ये सारी चीज़ें जब आप करोगे, मैं सारे बार बात बताऊँ ये हम थोड़ा सा हमारे अपने और लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं। जब प्रॉफिट ने हिजरत की मदीने तो एक पीछे एनिमी था जो कुरैश को छोड़ के मक्के में छोड़ के आया था, कुरैशी थे, यहाँ पे मदीने के जूस थे तैनुका, नजीब और किसी को थे कुरैजा, ये तीनों वहाँ मौजूद थे। वह सबको पता था कि ये इतने चलाने के उन्हें बैक स्टैबिंग करनी आती है, वहाँ के जो बेडुइन ट्राइब्स थे सारे वो खासे एलिनेटेड थे कि कौन सा दीन लेकर आया है कुरैशों के खिलाफ वगैरह। तो प्रॉफिट सिर्फ 6 महीने तक एक काम करते हैं कि अपने आम लश्कर होते हैं जिस प्रॉफिट खुद नहीं होते, उसको सराय कहते हैं प्रॉफिट, वो चारों तरफ मदीने के उसको रवाना करते हैं, और जितने विलेजेस होते हैं और खैबर वाले लोग होते हैं वो सिर्फ एक डिस्प्ले देखते हैं मुसलमानों की और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकत का, मिलिट्री प्रॉविस का, वो सिर्फ चीज स्टैब्लिश करते हैं, हाँ मुंह खराब कुछ नहीं होता। 6 महीने के अंदर पर्सन नेगोशिएशन के साथ शुरू करते हैं, उनको ऑफर्स करना शुरू करते हैं, पर इवेंचुअली ये होता है कि वो लोग आगे पॉइंट पर जाके मीसाक ए मदीना साइन करते हैं जिसके अंदर कंसेंसस होता है कि हमारा सिर्फ एक कॉमन एनिमी है कुरैश, और हम कंबाइंड फ्रंट प्रेजेंट करेंगे, हम आपस में एक हैं, और उसका पूरा दस्तूर बनता है, हम उनके साथ बॉयकॉट करेंगे कुरैश का, सब कुछ करेंगे। तो प्रॉफिट की जब तक स्ट्रैटेजी होती है सांसु की किताब आर्ट ऑफ वॉर में लिखता है कि आप अननेसेसरी अपने वॉर फ्रंट शरीर के साथ नहीं खोलते, आप एक वक्त में सिर्फ एक एनिमी बनाते हैं, हालांकि आगे जूस भी एनिमी बनने वाला है, उनको भी पता है प्रॉफिट को कि आगे वादा ब्रेक करेंगे गड़बड़ करेंगे, लेकिन प्रॉफिट हम उनके लिए वेट करते हैं और एक वक्त में एक एनिमी बनाते हैं। तो ये बहुत चीज है कि बच्चों आप लोग जब अपनी स्टेज पर गुजर रहे हो तो जरूर स्किल वर्क करो, जिससे ये गोरा अमेरिकन्स ये सारी इंटेलिजेंस एजेंसी जो टॉप पर हैं तो ये बड़ी जबरदस्त आगे 10 साल नेक्स्ट मूव सोच रही होगी। प्रॉफिट की सीरत से साबित किया जा सकता है कि प्रॉफिट इस मामले में बहुत ज्यादा सोफिस्टिकेटेड थे, आपकी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग बड़ी पावरफुल थी, आज हम जानते थे लोगों को पहचानते थे उनके मिजाज को पहचानते थे। दूसरा क्लियर टेक अवे ये प्रॉफिट लोगों को इस तरह से उनके दिलों में उतर जाते थे कि लोग अपनी जाने आप सलाम के लिए देने के लिए तैयार थे। चौथी चीज यह कि प्रॉफिट ने कादर मुतलक को अपने साथ इस तरह से लिया हुआ था कि आपकी हिफाजत का जिम्मा, आपकी फुतुहात का जिम्मा, आपकी नुसरतों का जिम्मा, आपकी जिंदगी में बरकत का जिम्मा, आपकी आफियतों का जिम्मा सब एक सस्ती में लिया हुआ था जो कादर मुतलक है। ठीक है वही उनपे आ रही थी, लेकिन साथ साथ प्रॉफिट का कोई ऐसा मन नहीं था जो अल्लाह को नाराज करे, चाहे वो खा रहे हों, चाहे वो पी रहे हों, चाहे वॉशरूम जा रहे हो, चाहे सो रहे हो, चाहे जाग रहे हो, चाहे खुशी के वक्त हो, चाहे
कभी का वक्त होता है उसमें अल्लाह ताला वो साथ देते हैं। एक मैंने लोकेशन बता दिया कि सब क्राइसिस का वक्त है, बदर के वक्त इस तरह से अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह आज ये थोड़ी सी जमात है अगर आज ये मकलूब हो गई तो आपका नाम लेवा इस दुनिया में कोई नहीं। उसी तरह जिस वक्त सबसे हाई पॉइंट है आपने सलाम की लाइफ का तो मक्का को फतह करके दाखिल कर रहे हैं, दाखिल हो रहे हैं और वहाँ से जहाँ से निकाले गए बदर से जहाँ से निकाले गए वहाँ पर तैयार हो गए दाखिल हो रहे हैं तो आप अलैहिस्सलाम वहाँ पर भी अल्लाह का नाम ले रहे हैं। आपका अल्लाह फॉरगेट नहीं कर रहे, आपका आपका सर ऐसे को भी फाते होता है वो बड़े ढोल बजाते हुए बड़ा पढ़ते और नारे मारते हुए और दुश्मन को जलील करते हुए काफी यहाँ पे आपने सलाम का सर झुक करके झुका हुआ है, ऊँट की कुहान से लग रहा है और आप सहाबा ने इतनी कुर्बानी दी, आपने इतना सफर किया, इतना सा क्रेडिट आप अपने लिए ले जिन कॉलम्स अपनी किताब गुड टू ग्रेट पर लिखता है लेवल फाइव रिलीज होता है ना वो उसमें एक बड़ी ग्रेट ह्यूमिलिटी होती है और जब रिजल्ट्स खराब होते हैं तो वो अपने आप को ब्लेम करते हैं, रिजल्ट्स अच्छे होते हैं तो ही लुक्स आउट ऑफ द विंडो यानी वो किसी अपने अलावा किसी और को क्रेडिट देता है, अगर वो गोरा है तो अल्लाह को क्रेडिट देगा, मुसलमान है तो अलग क्रेडिट देगा। नबी करीम क्या फरमा रहे हैं कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का के वक्त नबी करीम फरमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वाहदा सारी तारीफ एक के अल्लाह के लिए, अन जज़ा वाहदा जिसने अपना वादा पूरा किया, वह हज़मा अहज़ाबा वाहदा बस सारे ट्राइब्स को अकेले अल्लाह ने शिकस्त दी। तो ये चीज़ भी याद रखना जिंदगी में कि जब आपके पास कोई जब आप किसी क्राइसिस में हो, जब आप किसी चीज़ को चाहते हो तो आप फुल अल्लाह से रजू करें, जैसे अल्लाह के रसूल ने बदर के अल्लाह से रजू किया। जब आपको कोई बड़ी पता मिल जाए, आपकी पोजिशन आ जाए, गोल्ड मेडल मिल जाए, आपके बाबा होने लगे तो आप उस सारी सक्सेस को सोली अल्लाह का अटूट किसी और का अटूट ना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की बहुत सारी पावर अल्लाह की मदद आती थी वो इस वजह से हमारे बड़े मेरे मेंटर हैं इब्राहिम साहब जब रशीद के इब्राहिम साहब कोई बड़ी इंटरेस्टिंग बात कहते हैं मुसलमानों में जब भी कोई अच्छा काम होता ना और फुतुहात होने लगती तो तीन चीज़ें ऐसी हैं जब वो नबी की सुन्नत से हटते हैं, तीन चीज़ें ऐसी होती हैं नबी की सीरत से तीन चीज़ों को डिविएट करते हैं वो जिसकी वजह से जो उन्होंने सक्सेस कमाई होती है ना खत्म हो जाती है। नंबर वन उनकी सिंसियरिटी कम हो जाती है, अखलास कम हो जाती है, वो दुनिया आ जाती है, ओला आ जाता है, बाबा आ जाती है दिल के अंदर तो अल्लाह की नजर से जाता है, अल्लाह की मदद से जाती है, काम खराब होता है, जो सक्सेस इनिशियल मिलने लगती है उसकी वजह से ना वो डिसिपेट हो जाती है, वो फिजल आउट हो जाती है। नंबर टू वो कहते हैं कि इख्तलाफ हो जाता है, एक दूसरे की टांगे खींचने लगते हैं, एक दूसरे की खिलाफ एनमिटी दिल में आ जाती है, तब अल्लाह ताला की रहमत पीछे हट जाती है। आपको पता है लैलत उल कद्र की जो तयीन थी उसके डिस्टर्बेशन था, इसके खाली गया कि दो लोग लड़ रहे थे, दो सहाबी में आपस में फाइट हो गई, उसकी बेबरकती हुई तो इसी बहुत सारी फुतूहात खत्म हो जाती है जब दो लोग आपस में लड़ने लगे। तीसरी चीज वो जिस तरह मैं अभी बात कर रहा था कि दिल में उजुब पैदा हो जाए, उजुब का मतलब ये कि हर किसी चीज मेरे दिल में आ गई, मेहनत मैंने की थी, रातें भी मैं जा रहा था, कुर्बानी भी मैंने दी थी, लेकिन अगर ये जरा सा मेरे दिल में आ गया कि ये मैंने मेहनत की थी जिसकी वजह से मुझे कामयाबी मिल गई तो अल्लाह की मदद खत्म हो जाती है, क्लास हो जाती है, इसकी वजह से जब खत्म हो जाती है तो फिर वो इंतशार हो जाता है और वहां जो सक्सेस आ रही होती है। आप तो सोचते भी आपने इस आयत को कि अल्लाह का रसूल जिसकी अल्लाह ने इतनी तारीफ भी की लेकिन आखिर में क्या आयत नाजिल की, कितना अच्छा सुनवाई हो तक जब तुम्हें पता मिल गई और तुम देख रहे हो अल्लाह की नुसरत भी आ गई, इधर जा रहा सुनवाई बड़ी तरह से तुम कभी दीन अल्लाह के पास जाए, लोग भी फौज के फौज दीन में दाखिल हो गए तो करो क्या सब्बिह बिहम्द रब्बिका वस्तग़फिर, हे भाई अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं इस वक्त तो होना ही चाहिए था कि इतना अल्लाह के रसूल ने सहाबा की मेहनत की थी, इतनी कुर्बानियां दी थी, जानों से माल से खानदान वालों से हर तरह की कुर्बानियां दी थी, तो एक तो बंदी थी ना बैठा था बैठ के मोहम्मद तुमने देखा दीन में तुम्हारा बड़ा कमाल है, तुमने बड़ी कुर्बानी दी, तुम्हारे सहाबा ने बड़ी कुर्बानी दी, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, उन्होंने कामयाब ये भी किया, ये भी सूरह फतह के आखिर में आता है सहाबा की तारीफ आती है रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू ये बातें भी आती है, मगर एंड टाइम पे जब पासिंग का एंड आ रहा है हजरत अबूबकर उससे ज्यादा समझ गए थे, बाकी लोग खुश हो रहे थे वो रो रहे थे, इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मतलब वापसी का वक्त आ गया, उस वक्त उसको क्या कहा गया बजाय पैटर्न ऑफ बैठ के अल्लाह अल्लाह के रसूल से कहा जा रहा है सारी तारीफें अल्लाह की सब पे हम दे रहे हो अल्लाह की बाकी बयान करो उसकी तारीफ करो वस्तग़फिर और अल्लाह से माफी मांगो अल्लाह से इस्तग़फ़ार करो। हम क्या करते हैं कि तहज्जुद हमें नसीब हो गई ना तो हम कहते हैं अल्लाह आप तो बस आपकी जो ना हमारे साथ वो नहरें भी नहीं चाहिए दूध और शहद की फुतुहात हमारे साथ हो जानी चाहिए,
अल्लाह का रसूल कितनी कुर्बानियों के बाद सुधार जा रहा है कि भाई अल्लाह की वजह से हुआ, अल्लाह का ट्वीट कर। ये वो चीजें जो अल्लाह के रसूल की जात से, मैं आपको बताऊं कि अभी सो तक हम साइकोलॉजी के रिश्ते देखे, मेडिसिन के रिश्ते देखे, लीडरशिप के रिश्ते देखे, ये बड़ी बड़ी तहकीक और रिसर्च हो रही है वो कमिंग बैक टू, चाहे वो मैं आपको लेवल 5 लीडर इंपॉर्टेंस का बताऊँ, चाहे क्या वक्त किस टाइम पे क्या काम करना है डैनियल पिंक की वेन किताब पर बताऊँ, साइकोलॉजी में चाहे डेली सेंटर्स में जो सबसे ज़्यादा टॉप सेलिंग कोर्स है येल के अंदर हैप्पीनेस पे और साइकोलॉजी पे, उसकी बहुत सारी चीज़ें बताऊँ, आपको लगेगा कि ये बहुत सारी अपनी रिसर्च के जरिए उन्हीं चीज़ों पर कन्वर्ट कर रहे हैं जो अल्लाह के रसूल मेरे पास छोड़ के चले। चाहे मेडिकल साइंस में आपको बताऊँ कि मेरे पास आर्टिकल है सुना रिसर्च ग्रुप मैंने अपने साथ ही बनाया अपना ग्रुप मुसल मर्दों की बियर्ड का फायदा, एक आर्टिकल है किसी जमात इस्लामी का किसी दारुल आर्टिकल उसमें दारुल का आर्टिकल नहीं वो किसी ये जो इसके गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट होता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का माहिर उसका आर्टिकल है, वो बता रहा है कि बैठ के खाने में कितने फायदे और खड़े हुए खाने में कितने नुकसान, किस तरह से डाइजेशन प्रॉपर होती है, किस तरह से आप सही ब्रश चू करते हैं, किस तरह से डाइजेशन ट्रैक्ट वर्क करता है, किस तरह एंजाइम्स करते हैं, वो आर्टिकल मेरे पास पड़ा। ठीक है, मर्दों को कार्डियो में करके क्या बेनिफिट, अब ये तो बेस्ट बोल, इस तरह से सोने का सही वक्त, सोने जाने का सही वक्त क्या है, ये इनकी रिसर्च चल रहा है। वो एक जमाने में इंडस्ट्री में बार बार आजकल बता रहा हूँ, हमारे एक आहा के डॉक्टर होते थे वो साथ थे, तो उन्हें एक बात बताया कि वो विश्वास के साथ कैरी करते, तो उनके बड़े अंकल थे जो बड़े लिबरल सेक्युलर थे, वो अंकल कहने लगे कि ओ ये क्या चीज़ है मजाक उड़ाने साथ में, उसने कहा सजेस्ट किया सर ये विश्वास विश्वास उसका तुम दूरदर्शन ही इस्तेमाल करते नहीं अंकल मैं तो विश्वास करता हूँ सुंदर, तो अच्छा फिर तो तुम ये गाड़ी भी इस्तेमाल करते हो, तुम कैमल पर राइड करते हो, तुम कैमल कहाँ पार करते हो, जब बातें हो जाए तो उजा करते हो, कोई विश्वास जिसका वो 90s में मैं बात बता रही थी उस तरह से वो अंकल वो लाइटन डिब्रेटेड मॉडर्न अंकल ला पड़ा रहे हैं, वही चीज़ उस तक वॉलमार्ट और दूसरे अमेरिकन ग्रोसरी स्टोर के अंदर सुपर मार्केट के अंदर शेल्फ पर रखी है और कह रहे हैं टूथपेस्ट के नाम से, और वो 10-10-20 डॉलर की है, और अब गोरा कह रहा है इसमें तो जो पीलू की विश्वास है इसमें तो मिनरल वैल्यू सबसे बेहतरीन है और ये सबसे आइडियल है, राइट। सो वो पर्टिकुलर कोर्स में मैं बाद में खत्म करता हूँ, रीडर्स डाइजेस्ट का कोड मैंने पढ़ा था अपने बचपन में कि व्हेन साइंस वुड कंप्लीट इट्स जर्नी ऑन द माउंटेन ऑफ नॉलेज इट वुड फाइंड रिलीजन ऑलरेडी सिटिंग ऑन द टॉप। तभी समझते हैं अल्लाह के रसूल जो मैं बातें बता के गए, डेविड सिंक्लेयर है एजिंग एक्सपर्ट है हार्वर्ड का प्रोफेसर है, अगर आपसे पूछें कि कहता है कि जी हमने केमिकल्स और ऐसी ड्रग्स बना ली जिससे माउस की एज 4x हो गई, 4 गुना ज्यादा हो गया, उससे पूछा कि वो एक पता नहीं कब ड्रग आएगी मार्केट में, एफडीए का अप्रूव करेगा, ह्यूमन ट्रायल्स होंगे तो क्या क्या होगा, अभी क्या नसीहत करते हैं, वो दो नसीहत करते हैं, वो कहता है भूख से खाओ और भूख पे छोड़ो, यानी कम खाओ दो खाओ और एजिंग के वक्त और एक्सरसाइज करो रेगुलरली। राष्ट्रपति ने साहब को क्या कहा, तबीब आया, राष्ट्रपति ने कहा कि तबीब की मदीने में क्या जगह जब यहाँ के लोग जाए भूख से खाना खाते और भूख पे छोड़ते हैं, बता रहा हूँ, और घोड़सवारी से लेकर जहाज जो साहबा की लाइफ स्टाइल था वो फिजिकली बहुत स्ट्रेस रिलेशनशिप प्रोफेसर ने अपनी काइंड की आयशा रजी अल्लाह तआला जिस जगह से पानी पी रही लेकिन पूछ रहे हैं कि कहाँ से तुमने पानी पिया, वहीं से पानी पिया अपने हाथ से रुका अपनी जाजिब तहारात मुंह में डाल दें। हबशी जो इथियोपियन सर्कस कह रहे हैं या स्पोर्ट्स कह रहे हैं वो देखने आए आयशा को, तभी कहीं वो स्पोर्ट्स उनको दिखा रहे हैं ताकि उनकी दिल जोई, तो उनका हस्ताक्षर से उनके साथ दौड़ लगाए नहीं थे, राइट। मैं भी फॉर एग्जांपल उससे मोटिवेट होकर मैं करता रहा हमेशा कि मैं शुरू से शादी हुई मैं अपनी बाइक को अपने हाथ में पकड़ रहा, उससे दो फायदे होते हैं कि मैं अंदर से मैच में साबित होता कि मैं फिजिकली कितना स्ट्रांग हूँ और दूसरे होते हैं बाइक पर मुझे याद होता है कि मैं कितनी लाइट हूँ, तो जब मैं ना उठा पाऊँ थोड़ा मुश्किल बन जाता है किसी टेक्स डॉलर साल के मेरा वजन बढ़ गया समझता हूँ, तो अभी तक तो 50 केज में तो आई एम एबल टू डू इट द लास्ट वीक आई डोंट नो आई विल बी एबल टू कंटिन्यू टू फ्यूचर, बट यू सारी चीज द नंबर से इंस्पायर्ड जो आपकी सही सीरत आपकी सही फितरत आपके मिजाज को समझ के उसकी लाइफ भी जन्नत होगी उसकी उस घर में भी जन्नत होगी उसकी वर्क प्लेस भी जन्नत होगी और बच्चे और रहेगा और अल्लाह को राजी भी करेगा फुलफिलिंग लाइफ भरपूर लाइफ जिंदगी से गुजारेगा और इंशाल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस पे फखर करेंगे इंशाल्लाह जिस दिन उनके सामने आएगा। अल्लाह ताला हम सबको उस पे अमल की तौफीक दे और जो तोहफा अल्लाह ने हमें दिया है मोहम्मद अलैहिस्सलाम की सूरत में उस कदर पहचानने की उसको पढ़ने की उस पर अमल करने की दुआ दे। अल्लाह ताला आप सबका बैठना कबूल करे।
जज़ाकअल्लाह खैर डॉक्टर ज़ीशान सर से May I grant us all the ability to learn from all we have learned today, apply it in our lives, and spread the teachings to others as well. Now, I'd like to call Sir Engineer Sayyid Rizwan Ali, Faculty Supervisor, Alumni Society, and Head of Business Incubation Center on stage. Assalamu alaikum. I cannot see the enthusiasm inside you. Assalamu alaikum. Okay, that sounds great. That's wonderful. First of all, I would like to thank you to you first that you came here because there is a poetry जो अभी अभी मेरे ज़हन में नीचे बैठे आ रही थी के धक्के से बिठाया जाता हूँ के धक्के से बिठाया जाता हूँ कभी नंबरों कभी अटेंडेंस की लालच में लाया जाता हूँ ठीक है जी अभी शेर आ रहा है कभी जी कभी नंबरों की लालच में कभी नंबरों की लालच में कभी अटेंडेंस की लालच में बिठाया जाता हूँ लेकिन आज ये जो महफिल सजी है जिस हस्ती के लिए मैं दिल से बुलाया जाता हूँ यही लाइफ के सवाल में आकर पेश करूँगा Okay, so I would like to thank you to Al-Nahla Society and the President, Vice President, former President, Vice President. They have made such a wonderful event because as we have seen that in this university, what we are doing, that we have to say, but today is a good day that you are by your heart, not by force. Okay, so I'm not going to take too much long because you've been here So, Lihaza, now I'd like to call Senior Professor Dr. Amitro Shamsi, Health Department of Business Studies, Hesperia Business School. So, please come on the stage and we'd like to give a token of appreciation on behalf of Hesperia University, Urachi campus, to Dr. Zishan. So, please come on the stage and I would like also call the former and the President and Vice President of the Blood Society, please come on the stage and we would like to give a token of appreciation to Dr. Zishan because all the way he came for this session, as you know that he's not here in Karachi. After 2 weeks, 3 weeks, he came and visited Karachi. So again, in Delhi, a lot of applause for him. Again, for this idea, he came all the way again with President of Annapurna Society on this stage to share some very exciting news with you all. Jazakallah khair to our
and to all the members and volunteers for making this event possible. And lastly, but most importantly, to our audience for joining us today. Barakallahu li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please approach the stage for every photo.